हाउ आर यू? हाँ नहीं ऑनलाइन है मेरा, मीटिंग है मेरी एक। कैन यू उसके मेरे दिए लिंग वो डिस्टर्ब हो जाओगे आप। ऊपर बंद कर रखा है क्या उन्होंने? ये मेरा भी क्लास है सर, ये मैं ऊपर ले जा रहा हूं, मुझे लग रही है। कोई नहीं, आधा घंटा बैठ के सुन लो ना मेरी, मैं क्या बोल रहा हूँ। अच्छा बाहर बैठो, अरे बाहर इसी चीज। ओके क्लास, सो गुड आफ्टरनून एंड वेलकम बैक टू टुडे सेशन दैट इज ऑन मशीन लर्निंग। सो इन दिस सेशन वी आर गोइंग टू कवर व्हाट इज मशीन लर्निंग, हाउ एग्जैक्टली इट्स वर्क, व्हाट इज द डिफरेंट डेटा सेट, हाउ व्हाट आर द डिफरेंट टाइप ऑफ मशीन लर्निंग, and we are going to explore some important concepts here. So, सबसे पहले क्लास just teachable machine. Just open this slide. Just go to this link. It will again redirect you to my Google Drive. So, just download all these four files we are using in the later session. The very first is machine learning PDF. Open करो उसको. Let's open the file. Just download all the files. ठीक है, हम आगे यूज करेंगे, बट पीपीटी इज इंपॉर्टेंट, पीपीटी डाउनलोड करके रखिए. चलिए so class let's start. So before moving forward, so normal, what is a machine learning? So to understand the better way of understanding, so there is a link, teachable machine. So go to Google and search for teachable machine. Although I give you the link is already there, teachable machine, isko open kariye, just open the link. Yes. So class, after the class, just watch this 2 or 3 minute video. That will clearly what exactly we want to do. Now, अब ये जो आपको स्क्रीनशॉट दिख रहा है, me या without me with dog, metal है non metal है, ये pose है tree है या wings है. Similarly, जो audio है clap है या snap है, and we are sorting the objects. So these are the things that we are going to develop today. Okay. So Teachable Machine is a Google-based platform. So just click on Start, Get Started. So class, we can develop 3 types of projects without writing a single code. Okay. One is image-based, second is audio-based, third is pose-based. Okay. So क्या करना है सबसे पहले? I am just click on image project. So you will get 2 options, standard image model. Click kariye is pe. So class, there are 2 types of classes are there. So just rename. So say write PS Rana. So I'm giving my name. And second object is my bottle. ठीक है, ये छोटी सी bottle हमने दी है. Now. So for the time being, I am just switching off my camera because this application required the camera. So just defining the 2 classes and just click on webcam. So class, the very first objective is to give the data set. So either you can give to the webcam, that is the easiest one. And second is uploading. Okay. So if you have a folder that consists of multiple images, you can upload in a folder. So just click on webcam. Allow and now. So just hold to record multiple images. So let's suppose I am giving my inputs. So just move your head up and down, left and right, and just take nearly 100 images. So clearly see 110 images are captured. चलिए फटाफट करिए आप लोग भी. Now in the second part.
and allow webcam. And this time I am just giving the video a button. And just record the video, record the images of 100 times only. So hold, left, right, up, down, done. Class, this is simplest one. Webcam 100 images click karni hai aapko. Just train the model. Now, ab jo hum model ki baatein kar rahe hain, these are the AI based models, jiski ek file banti hai, training hoti hai, object banta hai, theek hai? Wo model train ho raha hai, theek hai? Jaise apna simply ChatGPT hai, so it is also train model is there, and just we are giving our prompt, and in that case, that will able that ChatGPT ka model apne ko return kar raha hai. Okay, so now model jo apne ko input lega, and we are going to process now. Just see the output. Now it is me, so it is clearly classified ki PS Gana hai. Now change. Okay. Now class, I hope सभी ये बना पा रहे हैं, ठीक है? Now if you want to add or if you want to classify more objects, just add one more class. Okay. But the thing is that if I am showing anything to this model, train model, ठीक है? मैंने ये class ये मेरी glasses का cover दिया है, इसको भी bottle या PS गाना में से ही बता रहा है. I am giving my mobile phone. Again, still it is showing कि वो बॉटल में है. So class, there is an issue because this model only classify कि वो PS गाना है, ऑब्जेक्ट है या वो बॉटल है. तो दो ही आउटपुट है. अब नाउ आई वॉन्ट कि बॉटल और आउटपुट के अलावा कुछ और भी मैं दू, उसको अननोन बताए. ओके क्लास, सो जस्ट यू नीड टू क्रिएट अ मल्टीपल अनदर क्लास विद द नेम अननोन. Now, अब next question आप लोगों के लिए है कि यहाँ पर मैं क्या डालूँ, क्या input दूँ मैं? Anyone? Yes, class? कुछ भी दे सकते हैं. कुछ भी देने का मतलब क्या होता है कि we need to give multiple images of different objects. Okay? So let's suppose Google पे जाके 5-7-10-15-20 images download कर लो. Every image should be unique. एक ऑब्जेक्ट नहीं होना चाहिए, मल्टीपल यूनिक इमेज होनी चाहिए. सो लेट्स सपोज 20 इमेजेस और 30 इमेजेस डाउनलोड किया, उसको यहाँ पे अपलोड कर दीजिए. ओके, सो नाउ थिंग इज दैट कि पीएस गाना एंड बॉटल की इमेजेस तो है, वो उसके लिए ट्रेन हो गया ऑलरेडी, बट अननोन में वी आर गिविंग द गार्बेज वैल्यू, मीन्स मल्टीपल इमेजेस दे गए. तो क्या करेगा पीएस गाना और बॉटल को, तो अच्छे तरीके क्लासीफाई कर लेगा. अगर हम इसके अलावा कुछ और देंगे तो वो उसको अननोन में डाल देगा. ओके okay? यस सर, अननोन में तो किसी और मतलब एक ऑब्जेक्ट की भी तो डाल ही सकते हैं, क्योंकि अगर वो ऑब्जेक्ट नहीं दिखेगा, कोई और दिखेगा उसे, तब भी उसने अननोन ही कहना है. अरे नहीं यार, अगर तुमने एक ही ऑब्जेक्ट की 2-4 इमेजेस भी डाल दी तो ट्रेन हो जाएगा. वी नीड टू कीप ऑल द इमेजेस यूनिक. ओके, सो क्लास ये आपके लिए होमवर्क है, इसको ट्राई करिए एंड जस्ट मेक कि वो अननोन की तरफ कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है. अगर नहीं कर पा रहा तो जस्ट इंक्रीज द नंबर ऑफ इमेजेस इन unknown part. Yes, is it clear? Now, just I want to know, अब ये project आपका बन गया है, इसको कहाँ पे apply कर सकते हैं? Yes, what is the application of this project? Sir, error show कर दो अगर मतलब ये face recognition में काम आ जाएगा सबसे पहले. Face recognition में. Very good. Face recognition में. लैब की एंट्री एग्जिट में, लेट सपोज यू हैव अ लैब, वहाँ पे हम चाहते हैं कि सिर्फ उन्हीं लोगों के लिए लैब खुले जो ऑथराइज्ड है. आपके घर की एंट्री एग्जिट कर सकते हैं, हाँ, जब थापर से बाहर जाते हैं तब आप वहाँ पे एंट्री एग्जिट कर सकते हैं, है ना? सो हाँ, मेनी मेनी एप्लीकेशन आर देयर. नाउ द बेस्ट पार्ट इज एक्सपोर्ट, इस पर क्लिक करिए. तो क्लास यू विल फाइंड मल्टीपल थिंग्स आर देयर, like TensorFlow, TensorFlow JS, TensorFlow Lite. Okay,
यू कैन जस्ट क्लिक एंड डाउनलोड. ठीक है, तो यू कैन डाउनलोड दिस फाइल ऑल्सो सो दैट वी कैन यूज दिस मॉडल इन द ट्रेन एज अ ट्रेनिंग मॉडल. जैसे चैट जीपीटी है, वो ट्रेन हो गया है. ठीक है, अब उसको आप कुछ भी इनपुट दो, वो डिप्लॉयमेंट में चला जाएगा. तो लेट सपोज वी वॉन्ट टू डिप्लॉय दिस प्रोजेक्ट, तो डाउनलोड करके ये हमारे पास एक फाइल की फॉर्म में आ जाएगा. ओके, नाउ आपका जो थर्ड वीक रहेगा उसमें हम आपसे टीचेबल मशीन पे कोई मॉडल डेवलप कराएंगे, उसको डिप्लॉय करना भी सिखाएंगे. सो फॉर द टाइम बीइंग डाउनलोड माय मॉडल. सो योर मॉडल विल बी डाउनलोड इन अ फॉर्म ऑफ फाइल, बट उसको फाइल को आप ओपन करेंगे तो उसमें आपको कुछ दिखेगा नहीं. दैट फाइल जस्ट कंटेन वेट्स. अभी वेट्स क्या होते हैं, फाइल का फॉर्मेट क्या होता है, कैसे रीड करना है, वो हम आपको नेक्स्ट क्लास में कवर कराने वाले. ओके क्लास, तो थिंग इज दैट इनपुट दिया, मॉडल ट्रेन किया, उसको हमने डिप्लॉय किया, यानी कि वी आर टेस्टिंग दिस मॉडल एंड वी कैन ऑल्सो एक्सपोर्ट. तो एक्सपोर्ट के दे आर टू एडवांटेज. नंबर वन, लेट सपोज आपने मॉडल ट्रेन किया एंड यू वॉन्ट टू सेंड टू मी, मेरे को भेज दिया, तो मैं उसकी टेस्टिंग कर सकता हूँ. ये मैंने ट्रेन किया, मैंने आपको भेज दिया, तो एक तो हो गया मॉडल शेयरिंग. सेकेंड पार्ट हो गया मॉडल का डिप्लॉयमेंट, कि उसको मैं किसी रियल टाइम एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट कर सकता हूँ. क्लास ये चीज समझ में आई आपको? यस सर. सभी को? यस सर. एंड घर में बैठ के जस्ट ऐड मोर पीपल हेयर. ठीक है, अपनी मम्मी को, पापा को, सिस्टर को बनाओ, ऐड करो, और उसको यहाँ पे जाके आप उसको चेक करो. एंड जस्ट इफ यू वॉन्ट टू एक्सप्लोर मोर, यूट्यूब पे दो चार वीडियो देखिए कि हाउ टू डिप्लॉय, हाउ टू यूज द टीचेबल मशीन मॉडल, उसको हम अपने मोबाइल में कैसे इंटीग्रेट करें या किसी और एप्लीकेशन में कैसे बनाएं. तो ये थोड़ा सा आप अगर खुद करना चाहते हैं तो करिए. चलिए क्लास. सो पीछे आ जाइए. तो सिमिलरली क्लास वी कैन क्रिएट टू मोर टाइप ऑफ प्रोजेक्ट लाइक ऑडियो. ठीक है, ऑडियो में लेट सपोज कैप कैप ऑडियो में यू कैन रिकॉग्नाइज कि मेल की मेल की आवाज है, फीमेल की आवाज है. ठीक है, बच्चे की आवाज है, ओल्ड एज पर्सन की आवाज है. सो दैट कैन यू कैन ऑल्सो क्रिएट. सिमिलरली पोज. सो पोज में क्या है कि मेरा जो मैं योगासन कर रहा हूँ या फिर मैं स्टैंडिंग में हूँ, मैं सिटिंग में हूँ, ठीक है, मैं ले डाउन हूँ, तो मल्टीपल पोजेस कैन बी डिटेक्टेड हियर. तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज इसको एक्सप्लोर करिए. सो दैट विल क्रिएट अ स्मॉल प्रोजेक्ट एंड विदाउट राइटिंग अ सिंगल कोड. आई होप सबको समझ में आया है. यस नो? यस सर. चलिए गुड. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड. सो क्लास दिस इज द बेसिक आइडिया ऑफ मशीन लर्निंग. अभी जैसे वेरी फर्स्ट स्टेप इज एक्सपेरिमेंटल डेटा. ठीक है, आपके पास कुछ डेटा था, जैसे हमने अभी टीचेबल मशीन में कलेक्ट किया, नहीं है तो दिया हमने उसको. आफ्टर दैट वी आर बिल्डिंग दिस मॉडल एंड दैट मॉडल विल हेल्प अस टू प्रिडिक्ट द न्यू इनपुट. सो दिस इज थ्री स्टेप प्रोसेस बस. अब जितने भी मशीन लर्निंग है, डीप लर्निंग है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रोजेक्ट है, कुछ भी है, ये थ्री स्टेप प्रोसेस चलता है. एक्सपेरिमेंटल डेटा है, उसको हम थोड़ा क्लीन वगैरह भी करेंगे. आफ्टर दैट उस डेटा को हमने मॉडल बिल्ड किया. आफ्टर दैट दैट मॉडल विल एबल टू प्रिडिक्ट फॉर द न्यू इनपुट. तो ये कंसेप्ट आपको ध्यान रखना है, याद रखना है, एंड लेट्स मूव फॉरवर्ड. सो क्लास दिस इज ऑल्सो अ ग्रेट एग्जाम्पल ऑफ मशीन लर्निंग, जहाँ पे हम ईमेल को क्लासीफाई कर रहे हैं. सो क्लास आप सभी का जो जीमेल है वो इस तरह से दिखता है. ओके, बट व्हेन वी स्टार्टेड जीमेल आई थिंक 12 और 13 और 15 ईयर बैक, तो वहाँ पे इस तरह से ईमेल की क्लासिफिकेशन नहीं होती थी. ओनली इनपुट इज देयर, इनबॉक्स इज देयर, ऑल द ईमेल्स आर कमिंग इनटू द सेम इनपुट फोल्डर. ओके, बट नाउडेज दे क्लासीफाई द मेल अगेन इनटू प्राइमरी है, सोशल है, प्रमोशनल है, अपडेट है, मल्टीपल क्लासिफिकेशन आर देयर. ओके, नाउ तो सबसे पहले मेल जो क्लासीफाई होती है कि वो स्पैम है या नॉन स्पैम है. अगर वो नॉन स्पैम है देन अगेन वो कैटेगराइज होती है कि किस हमें किस कैटेगरी में उसको डालना है. यस, आफ्टर दैट समटाइम यू फील कि आपकी कोई इंपॉर्टेंट मेल है दैट कम इन टू द स्पैम. एंड कई बार क्या होता है, स्पैम आपकी इनपुट में आ गई है, आपके इनबॉक्स में आ गई है. तो इन दैट केस गूगल ने जो सिस्टम बनाया है दैट विल नॉट एबल टू टेक द करेक्ट डिसीजन, बिकॉज वी कैन नॉट डेवलप अ सिस्टम जो 100% एग्जैक्ट सोल्यूशन दे अपने को. इवन चैट जीपीटी में भी काफी बग्स हैं. ठीक है,
बट क्या है वो काफी टाइम से इंप्रूव हुआ है, काफी मॉडल पे काफी सारे डेटा पे ट्रेन हुआ है. अच्छा वन इम्पोर्टेंट क्वेश्चन फॉर यू, चैट जीपीटी कितने कितने नंबर ऑफ पैरामीटर पे ट्रेन हुआ है? एनीवन? बिलियंस ऑफ पैरामीटर तो हैं, लेकिन कितने बिलियंस हैं इसको ढूंढ कर रखना, ठीक है गूगल करो उसको. सो 125 बिलियन पैरामीटर पे ट्रेन हुआ हुआ है, तभी हर डोमेन की नॉलेज उसके पास है. ठीक है, फ्रॉम फार्मा कंपनी टू लेकर आप फाइनेंस से लेकर आप लॉयर से लेकर आप किसी भी चीज के बारे में उससे पूछ सकते हैं, बता सकते हैं. सो 125 बिलियन नंबर ऑफ पैरामीटर आर देयर. चलिए, सो दिस इज द बेसिक आइडिया ऑफ मशीन लर्निंग. सो नेक्स्ट एग्जाम्पल इज रिकमेंडेशन. सो लेट सपोज आई सर्च फॉर मोहम्मद रफी साहब. सो इन द राइट हैंड साइड इट गिव मी द सजेशंस कि मोहम्मद रफी साहब के ये गाने भी आपको पसंद आ सकते हैं. ओके, नेक्स्ट लेट सपोज गूगल न्यूज. सो आई सर्च फॉर मेटावर्स और लेट सपोज ब्लॉक चेन और लेट सपोज NFT. ठीक है, तो इट विल गिव मी द कलेक्शंस कि कहाँ कहाँ पे ऐसी न्यूज हैं. ओके, तो क्लास सम मोर एग्जांपल्स लाइक ईमेल हमारी स्पैम है या नॉन स्पैम है, कोई जो ट्रांजेक्शन हम ऑनलाइन ट्रांजेक्शन करते हैं वो जेन्युइन है फ्रॉड है, कोई हम पेशेंट को डायग्नोज कर रहे हैं वो डायबिटिक है नॉन डायबिटिक है, सिमिलरली हमारा जो जीन है वो कोडिंग जीन है नॉन कोडिंग है. तो लॉट ऑफ अदर एग्जाम्पल्स आर देयर, बट दीज आर द सम क्लासिक एग्जाम्पल्स. सो इन ऑल द एग्जाम्पल यू विल फाइंड कि वी देयर मस्ट बी अ डिसीजन मेकिंग सिस्टम जो कि डिसीजन लेगा, आइदर इट कैन बी इन द ट्रू फॉल्स और वो कुछ न्यूमेरिकल वैल्यू प्रिडिक्ट करे. तो क्लास आई होप यहाँ तक सबको समझ में आया है. यस नो? यस नो? यस सर. चलिए, तो ना क्लास दिस इज द डेफिनेशन. ब्रांच ऑफ AI दैट गिव्स द कंप्यूटर टू लर्न विदाउट बीइंग एक्सप्लिसिटली प्रोग्राम. वी कैन नॉट राइट अ प्रोग्राम जो एक्सप्लिसिटली प्रोग्राम लिख पा रहे हैं, जैसे टेस्ला. तो टेस्ला की जो कार्स है वो इंडिया में नहीं चल सकती है क्योंकि हमारे डेटा के लिए ट्रेन नहीं है. एग्री? ऑल्सो वी कैन नॉट राइट अ प्रोग्राम कि भाई आपको 2 मिनट के बाद ब्रेक लेनी है, 3 मिनट के बाद आपको रुकना है, 4 मिनट के बाद एक्सलरेट करना है. सो दैट कैन हार्ड कोडेड प्रोग्राम कैन नॉट बी, हम नहीं कर सकते. ठीक है, सो अब सेकेंड डेफिनेशन है ब्रांच ऑफ AI दैट अबाउट टू कंस्ट्रक्ट अ सिस्टम दैट लर्न फ्रॉम डेटा. आर यू गेटिंग? अभी हमने टीचेबल मशीन में एक्सपेरिमेंट किया है कि हमारे जो मॉडल है वो हमारे खुद के डेटा से ट्रेन हुआ है. ओके, सो अब वो इट इज एबल टू टेक द डिसीजंस. तो ना क्लास दिस इज द बुकिश लैंग्वेज, बुकिश डेफिनेशन. सो अ कंप्यूटर प्रोग्राम इज सेट टू लर्न फ्रॉम एक्सपीरियंस ई विद रिस्पेक्ट टू सम टास्क टी एंड सम परफॉर्मेंस मेजर पी. इफ इट्स परफॉर्मेंस ऑन टी एज मेजर्ड बाय पी इंप्रूव्स विद एक्सपीरियंस ई. आप सभी ने 3 इडियट्स देखी है? यस, सेम डेफिनेशन. गुड, ठीक है. जब उसका प्रोफेसर उससे पूछता है कि क्या डेफिनेशन है, तो इतनी मुश्किल बना दो कि किसी की समझ में ना आए. ओके, बट अ सिंपल डेफिनेशन इज दैट वी नीड टू बिल्ड अ मॉडल दैट कंस्ट्रक्ट फ्रॉम डेटा सेट. ओके, तो दिस इज ऑल अबाउट द मशीन लर्निंग डेफिनेशन पार्ट. सो दिस इज अ मेजर क्लासिफिकेशन कैटेगराइजेशन ऑफ मशीन लर्निंग. So like supervised learning and unsupervised learning. Okay, in common term, what do you mean by supervised learning? Supervision क्या होता है? जो labeled है, पता लग रहा है, जिसके बारे में पता लग रहा है. जैसे मैंने अभी हम teachable machine में किया था, तो मैंने tag कर दिया था कि PS गाना, यानी कि वो सारी images PS गाना की है. Next tag किया था मैंने कि bottle है, तो सारी images bottle की है. यानी कि जो tagging हमने की है, labeling की है, हमें ऑलरेडी मालूम है, तो वो सुपरवाइज में हो गए. ओके, अब जो क्लास 3 में आपको बताने की कोशिश कर रहा था उसको मैंने अननोन दिया है, बट दैट अननोन क्लास कंटेन मल्टीपल इमेजेस. ठीक है, सेम इमेजेस नहीं, मल्टीपल इमेजेस है. सो उसमें क्या कैटेगरी है मुझे नहीं मालूम. सो दैट इज कम अंडर अनसुपरवाइज्ड लर्निंग. अभी इनके एग्जाम्पल मैं आपको थोड़ी देर में देने वाला हूँ. सो ना क्लास, इन सुपरवाइज्ड लर्निंग देयर आर टू थिंग्स, क्लासिफिकेशन एंड रिग्रेशन. ओके, तो क्लासिफिकेशन में क्या होता है, जैसे अभी हमने जो सिस्टम बनाया था दैट विल क्लासिफाई कि बॉटल है या पीएस गाना है. तो 2 ही क्लासेस है यहाँ पे. ओके, यानी कि डिस्क्रीट है. इन रिग्रेशन वी नीड टू प्रिडिक्ट द रियल वैल्यूज.
वो क्या होता है वो भी थोड़ी देर बताता हूँ. तो थिंग इज दैट कि अगर आपका सुपरवाइज लर्निंग है तो उसके दो पार्ट हैं, क्लासिफिकेशन या रिग्रेशन. अगर वो अनसुपरवाइज है देन क्लस्टरिंग. कुल मिला के सीन क्या है, थ्री टाइप ऑफ प्रॉब्लम वी कैन सॉल्व थ्रू मशीन लर्निंग. वो आइदर क्लासिफिकेशन की है, रिग्रेशन की है, क्लस्टरिंग की है. बट नाउ डेज अ वेरी न्यू डोमेन कम जनरेटिव AI. आपको थोड़ा सा पार्ट दे दिया एंड वो आपके लिए ऑटोमेटिकली नेक्स्ट जनरेशन को यू नेक्स्ट आपको कंटेंट जनरेट करके दे रहा है. ठीक है, आपने अच्छा सा प्रॉम्प्ट दिया, आपको एक अच्छी सी वीडियो बना के दे रहा है, आपने अच्छा सा प्रॉम्प्ट दिया है एंड वो आपको एक छोटी सी वेबसाइट जनरेट करके दे रहा है. तो क्लास आई होप जो आपको डेली टास्क में मैंने futuretools.io एक्सप्लोर करने के लिए बोला है उसमें से आप डेली बेसिस पे एक टूल तो एक्सप्लोर कर रहे हैं. यस यस सर. यस सर. ठीक है, तो क्लास दैट एड्स इनटू योर नॉलेज यार. अब जितना आप एक्सप्लोर करेंगे उतना आप करिए प्लीज, डेली बेसिस पे करिए. 45 डेज हैं तो 45 टूल्स आपको पता लगेंगे एंड डेफिनेटली जो सही तरीके से कर रहा होगा यार ही गॉट एंजॉय कर रहा होगा कि यस ये भी टूल है, ये भी टूल है, ये भी टूल है. तो दीज टाइप्स ऑफ टूल्स विल हेल्प यू टू थिंक कि हमें क्या प्रोजेक्ट्स बनाना चाहिए. चलिए क्लास, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट रिग्रेशन. अब लेट्स सपोज द वेरी फर्स्ट इज प्रिडिक्शन ऑफ वीट प्रोडक्शन. लेट्स सपोज आई वॉन्ट टू प्रिडिक्ट कि पटियाला में इस बार कितना वीट प्रोड्यूस होगा, ये पूरे पंजाब में कितना होगा. And the value comes to, let's suppose, 6.9 metric ton, 3.2 metric ton, 19.6 metric ton. Prediction of rainfall. So, rainfall ki value hum centimeter mein measure karte hain. 19.6 centimeter, 120 centimeter, 300 centimeter. Similarly, stock price prediction. So, stock price kitne points upar jayega ya niche jayega. So, class, in all the three examples, you will find ki jo regression problems hoti hain, in which we are going to predict the numerical value. So numeric value hamari aayegi. Yes, I hope clear hua ye. Koi aur example de sakta hai aap? Percentage jo hota hai match mein. Bilkul sahi baat. Match mein aapka jo run score hota hai ki next over mein kitna banega. Okay, so multiple examples are there, but the thing is that the value jo hum prediction kar rahe hain वो न्यूमेरिक वैल्यू रहेगी या फिर रियल वैल्यू. नेक्स्ट क्लासिफिकेशन प्रॉब्लम्स, फिर क्लासिफिकेशन प्रिडिक्शन ऑफ कैंसर. सो आइदर कैंसर है या नहीं है, बाइनरी क्लासिफिकेशन. सिमिलरली विन प्रिडिक्शन ऑफ शीला दीक्षित, यस या नो. डायबिटीज है या नहीं है, ईमेल स्पैम है या नहीं. सो क्लास इन दीज एग्जाम्पल यू विल फाइंड कि जो मेरा आउटकम है वो डिस्क्रीट वैल्यू में. सिमिलरली जो हम स्टूडेंट को ग्रेड देते हैं, A माइनस, बी बी माइनस, सी सी माइनस, देन ई एन, देन आई. तो अगर मुझे ग्रेड प्रिडिक्ट करना है तो वो एक क्लासिफिकेशन की प्रॉब्लम रहेगी. सिमिलरली अगर मुझे आपका CGPA प्रिडिक्ट करना है तो CGPA जनरली 6.2, 9.2, 8.6, 9.5 इस टाइप से वैल्यू आती है. तो मेरी रिग्रेशन की प्रॉब्लम है. ओके, तो आई होप सभी को ये चीजें क्लियर हो गई. हाँ यस, तो रिग्रेशन है वो कॉन्टिन्यूस डेटा में रहेगा. अभी ये चीजें और क्लियर करवाने वाला हूं, अभी हम डेटा सेट आपको एक्सप्लोर करवाएंगे. सो क्लास इन क्लस्टरिंग, लेट्स सपोज इसमें क्या है, ग्रुपिंग ऑफ न्यूज. यानी कि मुझे कोई नॉलेज नहीं है डेटा की. ठीक है, जैसे मैं आपको एक छोटा सा एग्जांपल देता हूं, क्लास ध्यान से सुनना. आपने क्या काम किया, तो देयर आर 500 शॉर्ट एड्स हैं जिनकी ड्यूरेशन 2 to 5 मिनट के बीच में है. उन सबको उठा के एक फोल्डर के अंदर डाल दिया है, लेबल्ड नहीं है, अनलेबल्ड है. ठीक है, कुछ भी उनको कुछ भी नाम नहीं दिया है. नाउ मैं आपसे बोल रहा हूँ कि नाउ जस्ट क्लस्टर द या ग्रुप द वीडियोस बेस्ड ऑन देयर सम प्रॉपर्टीज. सम प्रॉपर्टीज का मतलब कौन से वीडियोस हैं जो बच्चों के लिए अच्छे हैं, कौन से वीडियोस हैं जो टीनेजर्स के लिए हैं, कौन से वीडियो हैं जो वर्किंग वुमेन्स के लिए हैं, कौन से वीडियोज हैं जो ओल्ड एज पर्सन के लिए हैं, कौन से वीडियोज हैं जो आपके मोटिवेशनल वीडियोज हैं. In that case, they are not labeled, unlabeled data है. ठीक है, एक folder में dump पड़ा हुआ है. इसी तरीके से जो मैंने आपको अभी एक छोटा सा project दिया हुआ है, कि converting 100 images to gray scale, so that is also example of gray, also example of clustering, grouping, unsupervised learning. Okay? अभी जैसे there are 126 students in this group,
एंड थिंग इज दैट कि आई डोंट नो कि इसमें कितने बच्चे उनकी क्या हॉबीज है. तो लेट सपोज मैंने आपसे बोला कि किन किन को खाना बनाना पसंद है. ओके तो खाना बनाना जिन जिन को पसंद है हाथ उठाओ, उनका मैंने एक ग्रुप बना दिया. किन किन को वीडियो गेम खेलना पसंद है, तो आप में से जितनों ने हाथ उठाया उनका मैंने अलग ग्रुप बना दिया. तो इन दैट केस ये जो चीजें हैं ये ग्रुपिंग है, क्योंकि मुझे आपके बारे में कुछ नहीं पता है. यस, सिमिलरली ग्रुपिंग ऑफ एनिमल्स, ग्रुपिंग ऑफ कस्टमर्स बेस्ड ऑन देयर परफॉर्मेंस. लाइक कि बैंक के कस्टमर आपको कॉल आते हैं कि आप हमारे गोल्ड कस्टमर हैं, आपके लिए लोन दिया जा रहा है. ओके क्लास, तो यहाँ पे चीजें क्लियर हो गई है. कोई एनी क्वेश्चन क्यों रही क्लास? यस नो? नो सर. चलिए नेक्स्ट. तो क्लास दिस इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट फॉर दिस मशीन लर्निंग, कि अंडरस्टैंडिंग ऑफ डेटा सेट. चलिए फटाफट वहां पे एक zip फाइल आपको दी है, उसको डाउनलोड करिए, अनजिप करिए और ओपन करके रखिए. एंड मेरे साथ प्रैक्टिस करते रहिए यार, क्योंकि अगर नहीं करेंगे तो फिर वो चीजें क्लियर नहीं होगी. ठीक है सर, कौन सी zip फाइल? यहाँ पे जाओ कोर्स शेड्यूल में, कोई भी एक लिंक क्लिक कर लो, सैंपल डेटा सेट. ये गूगल ड्राइव में ले जाएगा. ये सैंपल डेटा सेट को डाउनलोड करो, अनजिप करो, और ये जो दो सीएसवी फाइल और है इनको भी डाउनलोड कर लो. यस, कंटिन्यू. डाउनलोड कर ले सभी ने? यस नो? यस सर. ठीक है, जिसने कर लिया वेरी गुड. जस्ट ओपन सैंपल जीरो फाइल, केमिकल रिएक्शन. Yes, sir. चलिए गुड. सो जस्ट सी ऑन द स्क्रीन. आई होप क्लास आप सभी ने अपने 11th 12th में केमिस्ट्री के एक्सपेरिमेंट्स किए होंगे. यस नो? यस सर. यस. वेरी गुड, वेरी गुड. सो लेट सपोज आई हैव अ क्लास ऑफ 100 स्टूडेंट्स एंड देयर आर थ्री केमिकल्स X1, X2, X3. एंड आपको मैंने टास्क दिया है कि भाई इनके डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज में आपको मिलानी है, एंड यू जस्ट नोट डाउन कि कौन सा किस कलर का प्रेसिपिटेट बना है. ओके, सो लेट्स सपोज ऑल द स्टूडेंट मिक्स एट डिफरेंट डिफरेंट क्वांटिटीज एंड ओनली थ्री टाइप ऑफ प्रेसिपिटेशन आर देयर. वो आइदर ग्रीन कलर का रहेगा, येलो कलर का रहेगा, या फिर ब्लैक कलर का रहेगा. ठीक है, तो क्लास थ्री क्लासेस इज देयर. So means this is the data set of classification. Agree? ठीक है? Now. Yes. अब ये data set मेरे पास already आ गया है. अब इसका मैं एक model build करूँगा and model will able to predict अभी जो नया मेरा input आया है, इसका input दिया and what should be the outcome. So anyone suggest कि इसका advantage क्या हुआ? What is the advantage? कॉम्बिनेशन के लिए हम आउटपुट निकाल सकते हैं. वेरी गुड, वेरी गुड. और बताइए सर, आपको बार-बार करने की जरूरत नहीं पड़ी आपके. परफेक्ट, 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 परफेक्ट. देयर इज नो नीड टू परफॉर्म द एक्सपेरिमेंट. तो उसके दो फायदे हुए. नंबर वन, केमिकल कॉस्टली आते हैं. ठीक है, एंड नंबर टू, टाइम. अब मान के चलो अभी तो ये सिंगल एक्सपेरिमेंट मैंने दिया है एंड आई क्रिएटेड अ 10,000 एक्सपेरिमेंट्स. तो अगर हम मैन्युअली करने जाएंगे तो 10,000 एक्सपेरिमेंट्स में कितना टाइम ले लेंगे? बस मैंने क्या काम किया, इनपुट उठाया, अपने मॉडल को दिया एंड मॉडल विल एबल टू प्रेडिक्ट इन ऑलमोस्ट लेस देन 1 मिनट.
सो टाइम एंड मनी, ये दो फैक्टर हैं, ये दो इंपॉर्टेंट चीजें हैं जो आपको मशीन लर्निंग से सीखने को मिलेगी। क्लास यहाँ पर समझ में आया सभी को? यस नो? यस सर। चलिए नेक्स्ट डेटा सेट ओपन करिए, रिग्रेशन डेटा सेट। जस्ट ओपन द सेकंड फाइल, रिग्रेशन डेटा सेट, सैंपल वन। जस्ट डू वन थिंग, कंट्रोल डाउन एरो, जस्ट प्रेस कंट्रोल डाउन एरो। क्या हुआ? हमने लास्ट, परफेक्ट, यू मूव टू द लास्ट लाइन। कंट्रोल राइट एरो, राइट कॉलम, कंट्रोल अप एरो, सो यू मूव अगेन, मूव टू द फर्स्ट रो। क्लास एग्री? नाउ जस्ट लेट मी डिस्क्राइब द कॉलम नेम। द वेरी फर्स्ट इज आरएमएसडी, एरिया, इक्लूडिंग डिस्टेंस, एनर्जी, एसएस, रेसिडुअल लेंथ, पेयर नो। ये डेटा सेट मेरी पीएचडी का डेटा सेट है। इसमें वेरी फर्स्ट कॉलम इज द टारगेट कॉलम, यानी कि जिसको मुझे प्रिडिक्ट करना है। एंड जस्ट सी हियर, दिस डेटा सेट इज ऑफ कॉन्टिन्यूस वैल्यूज, रियल वैल्यूज है, न्यूमेरिक वैल्यूज है। तो मीन्स दिस डेटा सेट इज ऑफ रिग्रेशन डेटा। क्लास चीजें क्लियर हुई हैं? यानी कि बस जस्ट विजुअलाइजिंग द, जस्ट सी द डेटा, जो मेरा टारगेट कॉलम है इसका डेटा किस टाइप का है। अगर ये न्यूमेरिक डेटा है, रियल वैल्यू डेटा है, तो मींस ये रिग्रेशन का डेटा। तो व्हेनेवर योर डेटा कम टू यू, तो सबसे पहले आपको उसको चेक करना है कि भाई ये क्लासिफिकेशन का डेटा है या रिग्रेशन का डेटा है। एग्री? चलिए, तो यहाँ पे किसी को डाउट? अब इसमें आपका कॉलम, टारगेट कॉलम कुछ भी हो सकता था, आपका एरिया भी हो सकता था, ई कुछ भी हो सकता था, ई भी हो सकता था, पेयर नंबर भी हो सकता था, बट दिस इज माई डेटा सेट, तो मुझे मालूम है ये टारगेट कॉलम मेरा ये वाला है। यस? चलिए इसको बंद करिए, नेक्स्ट डेटा सेट ओपन करिए, सैंपल टू। प्लस दिस इज द सेम डेटा सेट, बट यहां पे मैंने क्या किया है, क्लास बताइए सर, आरएमएसडी में सिर्फ इंटीजर्स ही हैं। हाँ, तो उसको मैंने राउंड ऑफ कर दिया है। दिस इज द सेम डेटा सेट जो पीछे वाला रिग्रेशन का था, तो उसको मैंने ट्रांसफॉर्म कर दिया। अब मैं जो टर्म यूज कर रहा हूँ ट्रांसफॉर्म, यानी कि इसको चेंज किया है मैंने, यहाँ पे राउंड ऑफ कर दिया है। ओके, तो यू विल फाइंड कि देयर आर ओनली सिक्स क्लासेस, 0, 1, 2, 3, 4 और 5। एग्री कर रहे हो? तो अगेन दिस डेटा इज बिकम ऑफ क्लासिफिकेशन डेटा। अब क्लासिफिकेशन में भी दो चीजें आ गई, अगर दो ही वैल्यू है तो बाइनरी क्लासिफिकेशन, दो से ज्यादा है तो मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन। यस? नाउ आई कैन ऑल्सो क्लासीफाई इंटू टू पार्ट ओनली, कि भाई अगर 0, 1, 2 है तो उसको 0 कर दो, 3, 4, 5 है तो उसको 1 कर दो, तो मैं दो क्लास में डिवाइड कर सकता था। Now, इससे लर्निंग ये हुई कि इफ यू हैव रिग्रेशन डेटा सेट, तो यू कैन जनरेट टू रिसर्च पेपर्स। कैसे? रिग्रेशन के लिए अलग मॉडल्स हैं, क्लासिफिकेशन के लिए अलग मॉडल्स, ठीक है? तो ध्यान रखना, वी कैन क्लासिफाई, अगर रिग्रेशन का डेटा है तो वो इंपॉर्टेंट डेटा है, ठीक है? चलिए, यहाँ पे किसी को डाउट, क्वेश्चन क्यों नहीं? नेक्स्ट डेटा सेट ओपन करिए, सैंपल थ्री, वाइन डेटा। क्लास दिस इज अ वंडरफुल एग्जांपल, बहुत अच्छा डेटा सेट है ये, समझाने के लिए भी सिखाने के लिए भी। जस्ट प्रेस कंट्रोल डाउन एरो एंड बताइए कितने डेटा काउंट्स हैं, कितनी डेटा रोज हैं। कंट्रोल डाउन एरो, कितनी रोज हैं? 4899। ओके, वेरी गुड, यानी नियरली 5000 डेटा है। कंट्रोल राइट एरो, you will move to right column, and control up arrow, so again you will reach to the first row. And what are the columns name? Fixed acidity,
volatile acidity, citric acid, residual, chloride, blah blah blah. Last में last column का नाम क्या है? Quality. Quality. So this time this quality is my target column. जिसको मुझे predict करना है. Agree? Now second important चीज. अब ये quality किसने बताई होगी? ये क्वालिटी किसने बताई होगी? सभी ने बताई होगी सब. सारे जो बाकी कॉलम्स है उसके बेसिस पे क्वालिटी निकाली होगी. नहीं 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 और बताओ ये क्वालिटी. सर मॉडल. नहीं मॉडल कहाँ से आ गया यहाँ पे? अल्कोहल कंटेंट. अल्कोहल कंजम्पशन करने वाले नहीं. क्लासिफिकेशन. अरे नहीं यार वाइन टेस्टिंग वाले कंपनी जो है. अरे सुनो ध्यान से. अब पीने वाले नहीं बताते हैं. पीने वाले पीते हैं और चले जाते हैं, सो जाते हैं घर पे जाके. वाइन टेस्टर्स एक्सपर्ट्स. ठीक है ना. अब ये जो फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी निकाली है, देखो मैंने क्या बोला टर्म, फिजिको केमिकल. फिजिकल प्रॉपर्टी, केमिकल प्रॉपर्टी, और भी टाइप की प्रॉपर्टी है. एक्सपर्ट्स जो आते हैं उनको इन फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी से कोई मतलब नहीं है भाई. वो बॉटल खोलेंगे, हाथ पे डालेंगे, स्मेल करेंगे, रब करेंगे, फील करेंगे, अरोमा चेक करेंगे क्या है. उनके खुद के स्टाइल रहते हैं. यानी कि जो एक्सपर्ट है, लेट्स सपोज आई एम एक्सपर्ट, तो मेरे खुद के अपने फंडे हैं कि किस बेसिस पे मैं वाइन की क्वालिटी को टेस्ट कर रहा हूँ. यानी कि वाइन टेस्टर्स होते हैं. ओके अच्छा अब ये बताइए, वाइन टेस्टर जो एक्सपर्ट्स होते हो फ्री में आते हैं क्या? यस नो? नो सर. फ्री में तो कोई आता नहीं है. हाँ, तो यानी कि एक्सपर्ट आए भी, पैसे भी ले गए और पी के भी चले गए, लेकिन हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट डेटा छोड़ गए. एग्री? तो यानी कि उन्होंने क्या काम किया, हर एक वाइन को एक लेबल दे दिया, इसकी क्वालिटी 4 है, 3 है, 2 है, 9 है. सो लीस्ट इज 3 एंड मैक्सिमम इज 9. ठीक है ना. अब मैं थोड़ा स्मार्ट था. अब मैंने क्या काम किया, उन सारी वाइन्स की प्रॉपर्टी को कैलकुलेट किया. यानी कि आई कैलकुलेटेड ऑल दीज फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी एंड मैंने उनकी क्वालिटी जो उन्होंने मेजर करके नोट की थी उनको मैप कर लिया. तो दिस इज द वे वी कैन क्रिएट द डेटा सेट. ठीक है, एक्सपर्ट से मैंने क्वालिटी ले ली और किसी केमिस्ट से या फिर जो कोई केमिस्ट्री वाला बंदा है उससे इन सबकी फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी निकलवा ली एंड देन दोनों को मर्ज कर दिया. अब मैं वही काम करने वाला हूँ, मॉडल बिल्डिंग. मॉडल बिल्ड करूंगा, मार्केट में कोई नई वाइन आएगी उसके सारे फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी में कैलकुलेट करूंगा, मॉडल को दूंगा, देन दिस मॉडल विल हेल्प अस टू प्रेडिक्ट की क्वालिटी क्या है. इसका क्या एडवांटेज हुआ? बार बार पैसे नहीं खर्च करने टेस्टर को. शाबाश शाबाश, वेरी गुड. तो दिस इज द इम्पोर्टेंट थिंग कि मॉडल से हमने बना लिया, किसी और को पैसे के देने की जरूरत नहीं है हमने. नाउ तो दिस इज द एग्जाम्पल जो आपको समझ में आया. नाउ नेक्स्ट आई वांट टू एक्सप्लेन वन मोर एग्जाम्पल जो कि बहुत शानदार एग्जाम्पल है, ध्यान से सुनना. ठीक है, तो लेट सपोज दे आर टू पर्सन. ठीक है, पर्सन ए एंड पर्सन बी, दो पर्सन है मेरे. ठीक है, अब पर्सन ए ने क्या काम किया कि अपनी एक वाइन बनाई है और बहुत ज्यादा पब्लिसिटी कर दी उसकी. भाई YouTube से देखो तो सबसे पहले उसी का ऐड आता है, अखबार में देखो तो डेली बेसिस पे उसके हाफ पेज के ऐड आ रहे हैं. ठीक है, जहां देखो बसों के पीछे उसके पोस्टर लगे हुए हैं. तो कहने का मतलब है आफ्टर वन मंथ दिस पर्सन रियलाइज कि उसकी सेल्स डाउन हो गई है. क्यों डाउन हो गई है? क्लास बताइए. क्योंकि वो चीज बड़ी कॉमन हो गई है. अरे कॉमन नहीं हो गई यार, उसने जो वाइन बनाई थी क्वालिटी डिग्रेड हो गई. क्वालिटी डिग्रेड हो गई यानी कि एक बंदे ने एक बार पीने के बाद दोबारा नहीं पी है और दूसरों को मना कर दिया कि भाई अच्छी वाइन नहीं है. एग्री? बिकॉज ऑफ बैड क्वालिटी. ना वहीं पे जो पर्सन बी था ये थोड़ा स्मार्ट था, उसको पता है राणा जी के पास एक सिस्टम है जो कि वाइन की क्वालिटी टेस्ट करता है. अभी अपनी वाइन मेरे पास लेके आया, मैंने उसकी फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी मेजर की, अपने मॉडल को दी एंड मॉडल ने उसकी क्वालिटी बताई 3. तो उसको बोल दिया भाई तेरी क्वालिटी बहुत खराब है. वो वापस गया अपनी टीम के पास. 15 दिन के बाद दोबारा मेरे पास आया तो दिस टाइम उसकी होगी 4. तो लेट्स सपोज दिस इज द सेम वे, 10-15 इटरेशंस के बाद लास्ट में जो प्रोडक्ट आया उसकी क्वालिटी हो गई 9.
ठीक है, ऑल्दो मैंने भी कुछ चार्जेस उससे किया होगा क्योंकि मुझे भी फिजिको केमिकल प्रॉपर्टी निकालनी है, मॉडल को यूज करना है, तो मैंने उस मॉडल को कमर्शलाइज किया है. आर यू गेटिंग नाउ? अब लो कॉस्ट में जो प्रोडक्ट बी था, जो बंदा बी था, उसका जो प्रोडक्ट था वो बेस्ट क्वालिटी का हो गया. सो नाउ दिस इज द राइट टाइम टू लॉन्च इन द मार्केट. आर यू गेटिंग? तो मशीन लर्निंग खाली यही नहीं है, प्रिडिक्शन में हेल्प करते हैं. मशीन लर्निंग को हम कोई सी सिस्टम को इंप्रूव करने में भी हम यूज कर सकते हैं. तो दिस इज द बेस्ट एग्जांपल जो आपको समझ में आया होगा. एंड जो नेक्स्ट एग्जांपल हम ले सकते हैं, जैसे किसी इंजन की परफॉर्मेंस को इंप्रूव करना है. और कोई एग्जांपल दीजिए आप लोग. बताइए सर. पेट्रोल की क्वालिटी भी ठीक है, पेट्रोकेमिकल जो प्रोडक्ट्स हम बनाते हैं उसकी क्वालिटी को इम्प्रूव करना है. और बताइए. कंक्रीट, ठीक है, कंक्रीट की क्वालिटी को इम्प्रूव कर सकते हैं कि भाई कंक्रीट की लेंथ कितनी रहेगी, कितने टाइम तक वो अच्छा रहेगा. ठीक है, तो मल्टीपल सिस्टम्स, मेडिसिन की, वेरी गुड. तो कुल मिला के सीन क्या है, मशीन लर्निंग को हम किसी सिस्टम की परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करने में भी यूज कर सकते हैं. तो आई होप इस एग्जाम्पल सभी को क्लियर हो गया है. चलिए नेक्स्ट, सैंपल फाइव, सैंपल फाइव को ओपन करिए. ब्रेस्ट कैंसर. सो क्लास मल्टीपल डेटा सेट्स आर आल्सो देयर, तो प्लीज उनको एक्सप्लोर कर लेना. जैसे हीट इंजन है, इंश्योरेंस अप्रूवल करना है नहीं करना, लोन अप्रूवल, ठीक है, एचआर एम्प्लॉय एडुकेशन रेट, कंपनी को लोड छोड़ के जा रहे हैं उनका डेटा सेट है. ठीक है, बैंक का डेटा सेट है. तो ये प्लीज आपसे रिक्वेस्ट है, आप इसको थोड़ा सा खुद एक्सप्लोर करिए. चलिए नाउ कम टू द ब्रेस्ट कैंसर डेटा सेट. जस्ट प्रेस कंट्रोल डाउन एरो. कितने नंबर ऑफ रोज है? 700. वेरी गुड. तो क्लास ये डेटा किसी हॉस्पिटल ने डोनेट किया हुआ है. तो पहली प्रॉपर्टी का नाम क्या है? क्लम्प थिकनेस, सेल साइज, सेल शेप, मार्जिनल एड्रेंस, ब्ला ब्ला ब्ला. ब्लास्ट में उस पेशेंट को कैंसर है या नहीं है. तो दिस इज माय टारगेट कॉलम. एग्री? वाइन वाला मेगा मल्टी क्लास का डेटा था, ये भी क्लासिफिकेशन डेटा है. सो दैट इज ऑफ कंटेन ओनली टू क्लासेस. यस क्लास. नाउ अगेन मैं वही काम करने वाला हूँ, इस डेटा से मॉडल बिल्ड करूंगा एंड दैट मॉडल विल हेल्प अस टू प्रिडिक्ट कि जो नया पेशेंट आया है उसको कैंसर है या नहीं है. क्लियर है? Yes, no? Yes, sir. Now, this is related to medical, ठीक है? And ये 100% accurate नहीं हो सकता है. The thing is that it is not accurate. Then इसका model का use क्या है? कहने का मतलब, let's take an example. There are two person जो हमारे पास आए हैं, जो lady है, दो lady हमारे पास आई हैं, and जिसको cancer था, हमारे model ने बोला उसे cancer नहीं है. तो भाई वो तो खुश होकर चली गई. सिमिलरली एक और लेडी आई जिसको एक्चुअल में कैंसर नहीं था, बट हमारे मॉडल ने उसको बोल दिया कि भाई कैंसर है. तो जस्ट कैन यू इमेजिन कि उसकी हालत क्या होगी. ओके, सो दिस इज 100% एक्यूरेट नहीं है, बट स्टिल यू सी इट इज यूजफुल. वो यूजफुलनेस क्या है, अभी दो मिनट में एक्सप्लेन करता हूँ. प्लस हैव यू हर्ड अबाउट द कैंप लगाना है, आई टेस्टिंग का कैंप, ब्लड शुगर का कैंप, ठीक है, ब्लड प्रेशर का कैंप, मल्टीपल कैंप्स लगाते हैं लोग. ठीक है, तो इसी तरह हमने कैंप लगा लिया कि आइए अपना कैंसर को चेक करिए, हम बताएंगे कि कैंसर है या नहीं है. सो इन दैट कैंप लेट सपोज 700 लेडीज आ गई है. ओके, तो भैया 700 लेडीज को चेक तो हमें सभी का करना है, ठीक है, लैब के थ्रू एक्सपेरिमेंट ही करना है, बट उन 700 का एक साथ करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, इट विल टेक अ टाइम. तो हाँ, मैंने क्या काम किया, जो 700 लेडीज का डेटा आया अपने मॉडल को दे दिया. मॉडल ने क्या काम करा, उट क्लासिफाई कि 200 को कैंसर है एंड रिमेनिंग 500 को कैंसर नहीं है. एग्री? तो यानी कि मेरा जो टास्क था उसमें से मैंने प्रायोरिटी में डिवाइड कर लिया कि पहले इन दोनों, इन 200 को चेक करना है, आफ्टर इन 500 को चेक करना है. आर यू गेटिंग क्लास? सो दिस इज सेकंड एप्लीकेशन मशीन लर्निंग की. वी कैन डिवाइड that huge task into two parts or three parts or four parts.
क्या से चीज क्लियर हुई है सभी को? यस नो? यस यस सर. परफेक्ट. नाउ सेकंड इंपॉर्टेंट चीज क्लास, दिस इज आल्सो वन ऑफ द इंपॉर्टेंट टिप्स एंड ट्रिक्स. अब यहाँ पे जो डेटा है वो सिर्फ लेबल्ड है कैंसर है या नहीं है, बट यू ऑलरेडी नो कि कैंसर के लेवल होते हैं. तो वन लेवल है, टू लेवल है, थ्री लेवल है. अब देखो यहां से मैं पीछे नहीं जा सकता हूं. कहने का मतलब है कि जो डेटा कलेक्ट मैंने करके उसको लेबल कर दिया 0-1, बट आफ्टर सम टाइम मेरे को रियलाइज हुआ कि भाई यहाँ पे लेवल, यहाँ पे कैंसर के लेवल भी होते हैं. तो इन दैट केस डेटा कलेक्शन के टाइम पे अगर वही काम हो जाता, इसको कैंसर है तो कौन से लेवल का है, वन लेवल है, टू लेवल है, थ्री लेवल है, तो आई कैन बिल्ड मोर एक्यूरेट मॉडल कैंसर प्रिडिक्शन के साथ साथ में उसका लेवल भी प्रिडिक्ट कर पाता. तो क्रक्स में क्या है कि डेटा कलेक्शन के टाइम पे हमें बहुत बहुत सारा सावधानी रखनी चाहिए, बहुत सारी चीजें एनालाइज करना चाहिए, डिस्कशन करना चाहिए, तभी हमें डेटा कलेक्शन स्टार्ट करनी चाहिए. अब मान के चलो इस डेटा को कलेक्ट करने में आई स्पेंड 6 months, लेकिन बाद में मुझे रियलाइज हुआ कि भाई यहाँ पे मुझे डिफरेंट लेवल्स भी मुझे पता होने चाहिए. और जस्ट चेक, अब मैं दोबारा जाके वो 6 months मेरा दोबारा लॉस होगा, कितनी मैन पावर उसमें लगेगी, कितना पैसा लगेगा, ठीक है, वो एनर्जी भी डाउन रहेगी. तो इसलिए डेटा कलेक्शन के टाइम पे हमें बहुत सारी चीजें बहुत सिक्योरली बहुत एनालाइज करके डेटा पे हमें कौन कौन से हमें टारगेट बनाने हैं, कितने बनाने हैं, ये सब चीजें बहुत स्टडी करनी चाहिए. तो क्लास आर यू हैव, आर यू गेटिंग सम पॉइंट? यस नो? यस सर. परफेक्ट. चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड. यहाँ पे हमने डेटा सेट का एक्सपेरिमेंट कर लिया है, आपको चीजें दिखा दी है. एक इंपॉर्टेंट चीज और, अभी जैसे ये वाइन का डेटा मैंने उठाया है, क्लास देखिए इधर बोर्ड पे, तो स्क्रीन पे देखिए, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट. एंड मैंने यहाँ से क्वालिटी वाला कॉलम डिलीट कर दिया है, आई डिलीटेड लेबल वाला कॉलम डिलीट मार दिया है. तो दिस डेटा सेट नाउ बिकम अनसुपरवाइज. एरिगेटिंग, यानी कि अब इसके साथ कोई लेबल ही नहीं है, तो ये अनसुपरवाइज डेटा है. जिसके साथ लेबल लगा हुआ है यानी कि वो सुपरवाइज डेटा है. और वो लेबल आपके पास दो टाइप से हो सकता है, आइदर वो कॉन्टिन्यूस वैल्यूज है या फिर आपके पास डिस्क्रीट वैल्यू है. तो डिस्क्रीट वैल्यू है वो क्लासिफिकेशन है, अगर वो कॉन्टिन्यूस वैल्यूज हैं तो वो रिग्रेशन है. क्लास यहाँ तक समझ में आया? यस नो? यस सर. गुड. चलिए तो क्लास सिमिलरली यहाँ पे दे आर टू टर्म्स, एक डिपेंडेंट वेरिएबल होता है, एक इंडिपेंडेंट. तो डिपेंडेंट क्या है, इंडिपेंडेंट क्या है? जैसे y इक्वल टू x1 प्लस x2 प्लस x3 प्लस x4. सो एवरीबॉडी नोज कि y है वो मेरा डिपेंडेंट है एंड x1 टू x4 मेरा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. तो सिमिलरली जो टारगेट कॉलम है वो मेरा डिपेंडेंट वेरिएबल है एंड ऑल द फीचर्स प्रॉपर्टी इनपुट वो मेरा इंडिपेंडेंट वेरिएबल है. सिमिलरली ये चीज ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ, अगर वो डिस्क्रीट वैल्यू है तो क्लासिफिकेशन है, कॉन्टिन्यूस वैल्यूज है या रियल वैल्यूज है तो मेरा रिग्रेशन का डेटा. अगर उसमें कोई लेबल ही नहीं है तो वो ऑटोमेटिकली मेरा क्लस्टरिंग का डेटा है. नाउ सो अगेन कम बैक टू द सेम बेसिक आइडिया, वी हैव सम एक्सपेरिमेंटल डेटा, वी नीड टू बिल्ड अ मॉडल एंड दैट मॉडल विल एबल टू प्रिडिक्ट द न्यू डेटा सेट. चलिए इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं. क्लास दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर यू. क्लास जस्ट अप्लाइंग द लीनियर मॉडलिंग. ओके, तो अब लीनियर मॉडल क्या होता है उसको ध्यान से देखिए. तो लेट सपोज आई हैव 4 inputs and 1 output. तो दिस टाइम आउटपुट कॉलम नेम इज माई टारगेट एंड यहाँ पे मेरे पास न्यूमेरिक वैल्यूज है. नेक्स्ट, अब मैंने क्या काम किया, उस डेटा को यूज करके आई बिल्ड वन इक्वेशन. ये मैंने एक इक्वेशन बना ली है, ठीक है. सो दे आर वन टेक्निक, लीस्ट सम ऑफ स्क्वायर. क्लास इसको नोट डाउन करिए, लीस्ट सम ऑफ स्क्वायर्स. सो थ्रू विच तुम मुझे डेटा दो, मैं तुम्हें इक्वेशन दूंगा. आर यू वेटिंग? ठीक है, तो आप मुझे कोई भी डेटा टाइप दो, डेटा दीजिए एंड आई विल डेवलप इट्स इक्वेशन. सो दिस इज द वन ऑफ द मॉडल, दिस इज एग्जाम्पल ऑफ मॉडल. अब इसको मैं कैसे यूज करने वाला हूं,
देखिए, लेट्स सपोज अ न्यू डेटा कम कि भाई x1 x2 x3 ये है, अब मुझे आउटपुट बताइए, तो जस्ट पुट दीज वैल्यूज टू द इनपुट इक्वेशन एंड यू विल गेट द आउटपुट. ओके, तो दिस इज नथिंग बट अ लीनियर मॉडलिंग. लीनियर मॉडल हमने उसको बना लिया है. क्लास यस नो? यस यस सर. परफेक्ट. नेक्स्ट, सो क्लास नेक्स्ट मॉडल नेम इज डिसीजन ट्री. तो इन डिसीजन ट्री आई होप काफी लोगों ने डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा होगा. अगर पढ़ा है तो उसमें एक टर्म है बाइनरी सर्च ट्री. ठीक है, जैसे डेटा स्ट्रक्चर में आपके पास लिंक लिस्ट है, आपके पास क्यू है, आपके पास स्टैक है, पाइथन में आपके पास लिस्ट है, आपके पास डिक्शनरी है, सेट है, टपल है. ओके, सो दिस इज सिमिलरली देयर इज अ डेटा स्ट्रक्चर विद द नेम डिसीजन बाइनरी सर्च ट्री. तो बाइनरी सर्च ट्री जिसको पता है इट्स गुड, नहीं पता तो नो इशूज. सो इन बाइनरी सर्च ट्री वी आर स्टोरिंग द डेटा लाइक दिस ओनली. x1 की वैल्यू अगर 3 से लेस देन है तो कम टू द लेफ्ट पार्ट, एल्स गो टू द राइट पार्ट. सिमिलरली अगेन सेकंड लेवल पे हम कंपेयर कर रहे हैं एंड लास्ट नोड पे हम उसको डेटा को स्टोर करते हैं. ठीक है, सो दैट इज अ बेसिक एग्जांपल ऑफ ट्री. नाउ अब क्लास दिस इज द डेटा सेट, आउटपुट इज द माय टारगेट कॉलम एंड यू विल सी दिस टाइम दिस डेटा सेट इज ऑफ रियल वैल्यू, सॉरी बाइनरी क्लासिफिकेशन डेटा सेट, क्योंकि दे आर ओनली टू वैल्यूज. नेक्स्ट, अब इस डेटा को यूज करके मैंने एक मशीन लर्निंग का मॉडल बिल्ड किया है जिसका नाम डिसीजन ट्री है. वो ट्री मेरे को ऐसे दिख रहा है. सर क्लास फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स हम इसके प्रैक्टिकल इम्प्लीमेंटेशन करने वाले हैं एंड दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. चलिए, तो मॉडल बिल्ड हो गया मेरा. अब इन द नेक्स्ट एग्जाम्पल, अब आई हैव न्यू इनपुट भाई एक्स वन एक्स टू एक्स थ्री का ये इनपुट है मेरे पास. अब बताओ आउटपुट क्या है. ओके, तो जस्ट फर्स्ट कंपेयर x1, अगर वो लेस देन है तो लेफ्ट में आ जाए इस इक्वेशन से, अगर नो में आता है तो राइट हैंड साइड चला जाए. तो इस तरीके से अगर मैं इस सारे पैरामीटर को कंपेयर करूंगा तो आई विल फाइंड कि मेरा आंसर जीरो आया. ओके, तो दिस इज द वे वी आर गोइंग टू प्रिडिक्ट यूजिंग डिसीजन ट्री. क्लास यस नो? ये चीज क्लियर हुई है? Yes, sir. Good. So, class, these are the some common machine learning models: decision tree, random forest, support vector machine, linear model, neural network. इन सभी को हम डिटेल में आपको कल एग्जीक्यूट करना सिखाएंगे. ठीक है, तो प्लीज कल की क्लास जरूर अटेंड करिए. नेक्स्ट, तो दीज आर द सम मशीन लर्निंग मॉडल्स एंड दे आर नियरली 500 मशीन मॉडल्स आर देयर. ओके, नाउ क्लास दे आर टू टाइप ऑफ रिसर्च. नंबर वन, You want to build a new model. ठीक है, जैसे चैट जीपीटी बना है, चैट जीपीटी 4 आ गया है, बार्ड आ गया है. ठीक है, आपके क्विल बॉट हो गया है, आपके पास और भी टाइप के बहुत सारे मॉडल्स आ गए हैं. तो यू आर गोइंग टू बिल्ड अ न्यू मॉडल और यू आर यूजिंग एग्जिस्टिंग मॉडल टू सॉल्व अ रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम. ठीक है, सो दैट इज नोन एज अप्लाइड मॉडलिंग. तो क्लास नाउ डेज 90% पीपल आर come into the applied modeling. Means already कुछ system बना है, उसको integrate किया, उसको हमने customize किया, parameter tune किया, उसको एक अच्छा सा interface दे दिया and launch in the market. ठीक है, that's why the tool futuretools.io, मैंने आपको जो website बता रहा हूँ वहाँ पे find out करेंगे कि daily basis पे तीन चार नए AI based, generative AI based model tools listed हो रहे हैं. Okay class? Now, अगर आपको मॉडल बिल्डिंग में जाना है, कोर रिसर्च में जाना है, देन योर मैथमेटिक्स मस्ट बी स्ट्रॉन्ग. ठीक है, मैथमेटिक्स में क्या होना चाहिए, कैसे होना चाहिए. एंड तो फ्राइडे को हमने एक इनवाइटेड टॉक रखी है जिसमें कैगल एक्सपर्ट है हमारा, तो जो सेकंड से थर्ड ईयर में आए हैं, ईश किरण, ही विल टेक द चार्ज एंड ही विल गाइड यू कि हाउ ही स्टार्टेड हिज जर्नी. मैथमेटिक्स उसने कहाँ से सीखा, कैसे उसने किन किन लोगों को फॉलो किया, कैसे उसकी अप्रोच थी, ये सब चीज़ें. तो फ्रॉम थर्सडे ऑनवर्ड्स यानी कि डे आफ्टर टुमारो आपको हम कैगल पे कंपटीशन कराना सिखाएंगे. ठीक है, उसमें पार्टिसिपेशन करना सिखाएंगे, मॉडल कैसे बिल्ड किए जाते हैं वो मैं कल आपको सिखाऊंगा. एंड आफ्टर बिल्डिंग द डेटा सेट कैगल पे हमें कैसे पार्टिसिपेशन करना है, कैसे लीडर बोर्ड को मेंटेन करें,
कैसे परफॉर्मेंस को इम्प्रूव करें. तो नेक्स्ट थर्सडे एंड फ्राइडे आर द मोस्ट मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट. तो आपसे रिक्वेस्ट है प्लीज उसको लाइव में अगर अटेंड करेंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा. चलिए तो टिल नाउ एनी क्वेश्चन क्यूरी? यस नो? चलिए नो शोज. तो क्लास नोट डाउन दीज बुक नेम. दीज आर द टू इंपॉर्टेंट बुक्स. जो भी मेरे स्टूडेंट्स इंडस्ट्री में काम करते हैं, कोर कोर में काम कर रहे हैं, तो दे सजेस्टेड मी कि सर ये दो बुक्स हैं जो बच्चों को जरूर बतानी है. एंड इफ यू आर विलिंग टू एक्सप्लोर दीज बुक्स, ठीक है सर, प्लीज अभी मैं आपको बताऊंगा कहाँ से इन बुक्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं. द थिंग इज दैट कि प्लीज इनको नोट डाउन करो, पढ़ना स्टार्ट कर दो. बट जिनका मैथमेटिक्स स्ट्रांग है एंड दे वॉन्ट टू डेवलप द इन टू द कोर डोमेन, कोर मैथमेटिक्स में आना चाहते हैं, उनके लिए है. अदरवाइज अप्लाइड तो है ही, जो हमने कल किया था, बने बनाए मॉडल्स हैं, जस्ट इम्पोर्ट देम, पुट द डेटा, डेटा की प्री प्रोसेसिंग करो एंड वी विल गेट द रिजल्ट. चलिए तो क्लास दे आर टू टाइप्स ऑफ मॉडलिंग. नंबर वन लीनियर मॉडलिंग एंड नॉन लीनियर मॉडलिंग. क्लास दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, ध्यान से सुनना. सो लीनियर मॉडलिंग इज नथिंग बट कि हम उसकी इक्वेशन बना पा रहे हैं, यानी कि इक्वेशन के फॉर्म में उसको रिप्रेजेंट कर पा रहे हैं. ओके, सो दैट इज अ लीनियर मॉडलिंग. यू ऑल्सो स्टडी इन योर डेटा स्ट्रक्चर्स कि डेटा स्ट्रक्चर आपके पास लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है या नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर है. तो लीनियर डेटा स्ट्रक्चर आपके पास एरे है, लिस्ट है, क्यू है, ठीक है, जितनी भी चीजें हैं, स्टैक है, ये सारे लीनियर डेटा स्ट्रक्चर्स हैं. एंड इनके अलावा जो ट्री है, ग्राफ है, और भी बहुत सारे डिफरेंट टाइप के ट्रीज हैं, दैट ऑल आर नॉन लीनियर डेटा स्ट्रक्चर्स. तो सिमिलरली इन द मॉडलिंग कि हाउ एग्जैक्टली वी आर स्टोरिंग, सो इट इज स्टोर इन द फॉर्म ऑफ इक्वेशन, तो वो लीनियर मॉडल हो गया है. एंड इफ यू आर नॉट एबल टू स्टोर इन द फॉर्म ऑफ इक्वेशन, जैसे डिसीजन ट्री है या बाइनरी ट्री है, सो वी कैन नॉट रिप्रेजेंट द कंप्लीट ग्राफ इनटू ट्री इनटू इक्वेशन फॉर्म. सो दैट्स व्हाई इट इज अ नॉन लीनियर मॉडलिंग. यस, नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट, अब नेक्स्ट क्वेश्चन में भी अराइज कि व्हाट इज द एडवांटेज ऑफ लीनियर मॉडलिंग एंड नॉन लीनियर मॉडलिंग. इफ यू हैव अ स्मॉल डेटा, लेट्स सपोज 50 एंट्रीज है या 100 एंट्रीज है, देन लीनियर मॉडल विल बी बेस्ट वन. वो अच्छे से फिट हो जाएगा, आप अच्छे से ट्रेन हो जाएगा. बट एज द डेटा ग्रोज इंक्रीज, ओके, सो देन लीनियर मॉडल हमारा फेल हो जाता है, इट विल नॉट गिव यू द बेस्ट एक्यूरेसी. सो वी नीड टू मूव टू द नॉन लीनियर मॉडलिंग. यहाँ पे चीजें क्लियर हुई हैं आपको? यस नो? यस सर. परफेक्ट. सिमिलरली दिस इज आर्किटेक्चर ऑफ न्यूरल नेटवर्क. So there is a specialized class हम आपके आने वाले time में कराएंगे. So that will in which you will be clearly explained कि neural network होता क्या है, कैसे काम करता है, कैसे input layer होती है, what is the use of hidden layer, output layer कैसे काम करती है, ये सारी चीजें हम आपको कराने वाले. चलिए तो क्लास these are the two important resources, my homepage psgana.com and leadingindia.ai. ये जब सब चीजें आपको थोड़ा डिटेल में हम धीरे धीरे बताते रहेंगे. चलिए तो क्लास दिस इज ऑल अबाउट द टुडेज लेक्चर, इमेज कलराइजेशन. ये ऑलरेडी मैं फर्स्ट लेक्चर में जो हमने लिया था इंट्रोडक्शन पार्ट, वहाँ पे हम ऐड कर चुका हूँ ऑलरेडी, इसको कवर कर चुका हूँ. तो आई एम जस्ट स्किपिंग दिस पार्ट. नाउ कम बैक टू द कंटेंट पेज. तो बिफोर मूविंग फॉरवर्ड एक ब्रेक ले लेते हैं थोड़ा सा. क्लास यस नो? Yes, sir. चलिए. Okay. So class, we are talking about how to get the research papers through Sci-Hub, and we are just repeating the session जो अपने क्या क्या करना था. So just go to the resource of the day. Go to my homepage psgana.com resource and goldmine for researcher. So in this we are just exploring how to get the research papers. तो गोल्ड माइन किसी रिसर्चर के लिए फ्री बुक्स, फ्री पेपर्स, फ्री थीसिस मिल जाए, तो इसको कॉपी करिए. जस्ट Sci-Hub को ओपन करो एंड जस्ट इसको पेस्ट कर दीजिए. ओके, नाउ सम क्यूरी इज देयर कि हाउ टू गेट दिस DOI नंबर. सो लेट्स सपोज इफ यू ओपन IEEE एक्सप्लोरर, यू विल फाइंड अ पेपर
एंड वहां पे DOI नंबर लिखा होता है. सो कॉपी करो एंड पेस्ट करो Sci-Hub से. एंड बहुत रिसेंट पेपर नहीं मिलेगा आपको, बट यू विल फाइंड आउट डिफरेंट रिसर्च पेपर्स जो एक महीना दो महीने पहले हैं वो आपको मिल जाएंगे बड़े प्यार से. ओके, नाउ समबडी आस्क्ड कि अपना जो रिसर्च पेपर मैंने अभी पब्लिश किया ये वाला, अब इसको पढ़ने के लिए मुझे कितने पेपर पढ़ने पड़े हैं. तो क्लास एटलीस्ट करीब करीब 10-15 रिसर्च पेपर हमने पढ़े होंगे. ठीक है, नाउ जो आपको हम डेली टास्क में वन पेज राइटिंग के लिए बोल रहे हैं तो प्लीज उसको दिल से करिए. उसके पीछे एक ऑब्जेक्टिव है कि एटलीस्ट यू शुड नो कि हम एब्स्ट्रैक्ट कैसे लिख पा रहे हैं. एटलीस्ट यू शुड नो कि हमें अपना कंक्लूजन कैसे लिखना है. अपना रिजल्ट अच्छा है तो उसको कैसे बताना है, खराब है तो कैसे बताना है. तो बहुत सारी टर्मिनोलॉजी हैं जो आपको भी समझ में नहीं आएंगी. या फिर कुछ बच्चे क्या कर रहे हैं कि उनको गो थ्रू कर रहे हैं, उनके वर्ड मीनिंग देख रहे हैं एंड थोड़ा सा टाइम इस पे ज्यादा लगा रहे हैं. तो अच्छी चीज है ये. अभी तो मैंने से आपको नोट डाउन करने का बोला है कि जस्ट यू नीड टू जो रजिस्टर आपके पास मेंटेन कर रखा है उसमें डेली बेसिस पे दो रिसर्च पेपर लिखिए एंड जस्ट टाइटल एब्स्ट्रैक्ट एंड कंक्लूजन लिखने को बोल रहे हैं. तो प्लीज इस प्रैक्टिस को करिए फॉलो. अभी जैसे आपने क्वेश्चन पूछा कि कितने पेपर पढ़ने पड़े, सो दैट इज कंसिडर्ड एज अ लिटरेचर रिव्यू. अब जो पेपर आप पढ़ रहे हैं वो भी तो एक लिटरेचर रिव्यू का ही पार्ट हो गया ना. अब जो पेपर ज्यादा अच्छा लग रहा है वो थोड़ा सा एक्सप्लोर करके देख लो भाई क्या किया है, कैसे काम करना है, व्हाट इज द मैथमेटिक्स, क्या उसकी मैथोलॉजी है, डेटा सेट क्या है. तो ये चीजें आपके लिए मैं चाहता हूँ जो आप करें. ओके, यस नो. चलिए नेक्स्ट है लाइब्रेरी जेनेसिस. ओपन करो उस लिंक को. सो यू विल फाइंड लॉट ऑफ बुक्स आर देयर. जस्ट ओपन लाइब्रेरी जेनेसिस. सो सर्च फॉर, लेट्स सपोज आई सर्च फॉर चैट जीपीटी. ठीक है, एलएलएम को सर्च करो. सर्च फॉर एलएलएम, लार्ज लैंग्वेज मॉडल. बार्ड को सर्च करो, क्विल बॉट को सर्च करो. तो जो आपको जो भी बुक चाहिए वो यहाँ पे अवेलेबल रहेगी. ओके, नाउ नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज. अब ये लिस्ट आ गई है, इसको पहले ईयर के हिसाब से सॉर्ट करिए एंड यू विल फाइंड जो रीसेंट बुक्स है वो यहाँ पे आ गई है. एंड यू विल फाइंड कि लोगों ने कितनी सारी बुक्स, नियरली 25-27 बुक्स चैट जीपीटी पे लिख डाली है. एंड टू डाउनलोड दीज बुक्स, सबसे पहले इसका फॉर्मेट देखो, फॉर्मेट क्या है. तो फॉर्मेट में PDF फाइल रहेगी या EPUB रहेगा या फिर मोबी है. तो दीज आर द फॉर्मेट. ओके, अगर आपने EPUB में डाउनलोड किया है तो दे आर लॉट ऑफ सर्विसेज, ऑनलाइन सर्विसेज हैं. EPUB फाइल को डाउनलोड करो, अपलोड करो एंड यू विल गेट बैक द PDF फाइल. एंड सिमिलरली ये दो मिरर हैं यहाँ पे, तो किसी ना किसी एक मिरर पे आपको मिली जाएगी फाइल. ओके, सो दिस इज द वे यू कैन डाउनलोड द बुक्स. आपको जो दो बुक्स मैंने अभी रिकमेंड की थी स्टैटिकल एनालिसिस के लिए, उसको आप सर्च करके यहाँ से एंड गो थ्रू कर सकते हैं. नेक्स्ट फॉर थीसिस, जस्ट राइट, जस्ट क्लिक ऑन दिस लिंक ProQuest. ओपन करो इसको. ओपन दिस लिंक ProQuest एंड दैट गिव यू द थीसिस पार्ट. लेट सपोज सर्च फॉर LLM और चैट जीपीटी. सर थीसिस और रिसर्च पेपर में क्या अंतर होता है? थीसिस एक कंप्लीट बुक टाइप से रहती है जिसमें मल्टीपल चैप्टर्स हो सकते हैं. रिसर्च पेपर एक छोटा पेपर होता है जो हमारे आइडिया को प्रेजेंट करता है. ठीक है, जैसे अभी मैंने जो अपना पेपर आपको बताया है, तो दैट इज अ डिस्टेंस नेटिव टू डिस्टेंस टू द नेटिव, ये एक पेपर है. सिमिलरली जो अभी हमने आपको एक पेपर और दिखाया था IEEE पे, तो थीसिस मल्टीपल पेजेस होते हैं, उसमें डिटेल्ड में समरी होती है आपकी. हर चैप्टर को अच्छी तरह एक्सप्लेन किया जाता है थीसिस के अंदर. रिसर्च पेपर एक छोटा सा होता है, अप टू 5 से लेकर 6 7 11 से लेकर 20 40 पेजेस तक हो सकता है. तो क्या करना चाहिए, मतलब कि उस वक्त खुद को मोटिवेट कैसे करें? सर आपके वीडियोस देखती हूं. अच्छा, तो सारे करते हैं यहां पर आईडी.
तो मेरे जब वीडियोस देखते हो तो ओके सो क्लास आर यू गेटिंग. चलिए तो यहां से डायरेक्टली फुल एक्सेस अवेलेबल है, यहां पे क्लिक कर सकते हैं आप उसको. यू कैन डाउनलोड एंड यू कैन जस्ट रीड द थीसिस कि लोगों ने क्या किया हुआ है. यू कैन ऑल्सो मेक द फिल्टर लास्ट 5 ईयर लास्ट 10 ईयर कस्टम डेट सेलेक्ट कर सकते हो. यहाँ पे फाइंड आउट करने के लिए और भी चीजें आपके पास हैं सर्च करने के लिए. तो दिस इज द वे कि आप यहाँ से बुक्स भी सर्च कर सकते हो, कुछ बुक्स दी हुई हैं, स्क्रॉलरी जर्नल्स हैं आपके पास, ऑडियो वीडियो लेक्चर्स भी आपके पास. तो दिस इज अ वंडरफुल रिसोर्स, यहाँ से यू कैन डाउनलोड द थीसिस. नेक्स्ट पेपर इज विद कोड, ये हम मल्टीपल टाइम डिस्कस कर चुके हैं तो इसको मैं भी डिस्कस नहीं करूंगा आपके साथ. यू विल गेट द डेटा सेट, यू विल गेट द रिसर्च पेपर्स, ठीक है, वहां से आपको प्रोजेक्ट आइडियाज भी मिल सकते हैं, ये सब चीज आपको पेपर्स विद कोड में मिल जाएगा. नाउ कम टू नेक्स्ट 2 मिनट्स पेपर, क्लिक करो उस पर 2 मिनट्स पेपर. तो क्लास दिस इज अ वंडरफुल यूट्यूब चैनल, ठीक है, इसमें 2 to 10 मिनट्स तक की जो आपके पास क्या कहते हैं ये रिसर्च, जो रिसेंट रिसर्च है, ठीक है, वो बहुत अच्छे तरीके से गुड एनिमेशन के साथ एंड वेल डॉक्यूमेंटेशन के साथ आपको यहाँ पे समझा दिया जाता है कि क्या रिसर्च में किया गया है. ठीक है, अब जिसको दो वीक पहले यहाँ पे आया है बार्ड एंड इज बार्ड बेटर देन चैट जीपीटी टीचर, ठीक है, अनरियल इंजन. तो दीज आर द रिसेंट रिसर्च एंड इसको बहुत अच्छी तरीके से डॉक्यूमेंट करके इन्होंने यहाँ पे लगा देते हैं. तो दैट कैन बी वन ऑफ द गुड रिसोर्स टू अंडरस्टैंड बेटर अंडरस्टैंडिंग कि वो रिसर्च टॉपिक क्या है, कैसे काम करता है. तो क्लास आई होप सबको समझ में आया ये. यस सर. तो थोड़ा जस्ट स्पेंड योर टाइम. लास्ट पार्ट इज गूगल डेटा सेट, एक्सप्लोर करो उसे, जस्ट क्लिक ऑन गूगल डेटा सेट. अब गूगल ने डेटा को सर्च करने के लिए खुद का एक नया सर्च इंजन बना दिया है. So let's suppose I am searching for COVID images. So just wait and just यहाँ पे देखिए खुद भी suggestion दे देता है. And COVID images पे search करो, enter मारे and you will find right hand side में आपको काफी चीजें मिल जाएंगी. अभी यहाँ पे तो only 2 ही आई हैं. But let's suppose search for COVID, only COVID. लेफ्ट हैंड साइड पे आपको बहुत सारे सोर्सेज मिल जाएंगे एंड राइट हैंड साइड पे उनका डिटेल डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा. सम आर जस्ट डायरेक्टली डाउनलोडेबल, सम के लिए हमें कुछ रिक्वेस्ट करनी पड़ती है एंड सम आर पेड. तो दीज टाइप्स ऑफ डेटा सेट्स आर अवेलेबल एंड यू कैन सर्च ऑन गूगल डेटा सेट सर्च. सिमिलरली कैगल, सो कैगल भी वन ऑफ द डेटा सेट है, सॉरी एक रिपोजिटरी है जहाँ पे डेटा साइंस के कॉम्पिटिशन होस्ट होते हैं. एंड फ्रॉम डे आफ्टर टुमारो कैगल के हम आपसे कॉम्पिटिशन वगैरह में पार्टिसिपेशन करना स्टार्ट कराएंगे. एंड फ्राइडे को हम आगे एक एक्सपर्ट आके कैगल कॉम्पिटिशन कैसे हमें उसमें अच्छा करना है, अच्छे अपने आप को कैसे इम्प्रूव करना है, कौन कौन सी स्ट्रेटेजीज हमें फॉलो करनी है, तो वो आपके यहाँ पे आके लेक्चर देंगे. नेक्स्ट UCI डेटा सेट, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं. वहाँ से हमने आपको एक असाइनमेंट दिया था, यू नीड टू परफॉर्म EDA ऑन एनी ऑफ द डेटा सेट एंड आई होप आपने किया भी होगा. क्लास यस नो? यस सर. परफेक्ट, जिसने किया है बहुत अच्छी बात, नहीं किया तो नो इशूज यार. सभी को हम मोटिवेट पुश नहीं कर सकते हैं कि कर लीजिए, जिसने कर लिया अच्छी बात है. एंड जो सैटरडे संडे मिलता है काइंडली उनको यूटिलाइज करिए, ठीक है. और आज आपके लिए कोई असाइनमेंट नहीं है, इसलिए जो असाइनमेंट कल के पेंडिंग है उनको फटाफट एग्जीक्यूट करो और गिटहब पे पुश करो. चलिए तो क्लास दिस इज ऑल अबाउट द रिसोर्स पार्ट, सेल्फ लर्निंग पार्ट एंड टॉपिक पार्ट. ओके, नाउ द नेक्स्ट एंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज दैट रिजल्ट एनालिसिस ऑफ मशीन लर्निंग मॉडल्स यूजिंग एक्सेल. ठीक है, तो फटाफट जो दो डाउनलोड डेटा सेट करने को बोले उसको डाउनलोड करिए एंड उसमें से जस्ट ओपन क्लासिफिकेशन.
there are two files, regression.csv and classification.csv. उसमें से classification.csv फाइल को ओपन करिए. क्लासिफिकेशन रिजल्ट डॉट सी एस वी. कंट्रोल डाउन एरो करिए. जस्ट प्रेस कंट्रोल डाउन एरो. कितना डेटा काउंट है? 211. वेरी गुड. 211. फर्स्ट कॉलम को हटा दो. 210 डेटा है हमारा. कंट्रोल राइट एरो. इट विल टेक टू द राइट कॉलम. ठीक है. नाउ अब क्लास उसको थोड़ा सा ध्यान से सुनना. दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग. इन मशीन लर्निंग मॉडल्स व्हाट हैपन कि दिस इज माय एक्चुअल वैल्यू. ये एक्चुअल में है एंड ये डिफरेंट डिफरेंट मशीन लर्निंग के मॉडल्स हैं. जस्ट हमने आपको थोड़ा सा ग्लिम्स भी दिखाया था टॉपसिस हमने किया था जब. तो टॉपसिस में मल्टीपल मशीन लर्निंग मॉडल्स थे. तो यही हमारे मशीन लर्निंग के मॉडल्स हैं. ओके. एंड दीज आर द थिंग्स दैट ये हमारे मशीन लर्निंग के मॉडल हैं एंड उन्होंने अपनी प्रिडिक्शन क्या दी हुई है. ओके. ये मेरी एक्चुअल वैल्यू है एंड दीज आर द वैल्यू प्रिडिक्टेड बाय डिफरेंट मशीन लर्निंग मॉडल. तो इसमें सबसे पहले जैसे आर पार्ट. तो आर पार्ट कुछ नहीं है, एक डिसीजन ट्री का फंक्शन है. जिससे डिसीजन ट्री जैसे बनता है उसका एक फंक्शन का नाम लेता हूँ. आर पार्ट मीन डिसीजन ट्री. नेक्स्ट एडा बूस्ट, ये मॉडल के नाम है. नेक्स्ट रैंडम फॉरेस्ट, ये भी मशीन लर्निंग के मॉडल है. सपोर्ट वेक्टर मशीन, GLM, जनरलाइज्ड लीनियर मॉडल एंड न्यूरल नेटवर्क. तो क्लास यहाँ पे एक्चुअल वैल्यू एंड वैल्यू प्रिडिक्टेड बाय डिफरेंट डिफरेंट मशीन लर्निंग मॉडल्स हैं. तो हमारा ऑब्जेक्टिव है टू आइडेंटिफाई कि अब भाई इस मॉडल में से कौन सा, इन सिक्स मॉडल में से कौन सा विनर है. आर यू गेटिंग? मेरे साथ करते रहिए. तो यहाँ पे वी आर गोइंग टू फाइंड आउट द एक्यूरेसी पार्ट. तो एक्यूरेसी के लिए देखो मैं क्या कर रहा हूँ. एच टू पे आइए. इक्वल टू इफ ब्रैकेट स्टार्ट, जस्ट क्लिक ऑन वेरी फर्स्ट कॉलम, इक्वल टू सेकेंड कॉलम, कॉमा 1, 0. क्लास एक बार थोड़ा सा दोबारा देखेंगे. आई जस्ट राइट अ वन फॉर्मूला हेयर वेयर आई एम जस्ट कंपेयरिंग ए टू कॉमा बी टू. अगर वो सही होता है तो 1, else 0. क्लास इसको करिए और एंटर मारिए. जस्ट प्रेस एंटर. कर पा रहे हैं आप मेरे साथ? यस नो? यस सर. परफेक्ट. अब नाउ जस्ट ड्रैग टू सिक्स प्लेसेस. 3, 4, 5, 6. एग्री? एंड जस्ट ये जो राइट साइड में छोटा सा स्क्वायर दिख रहा है बॉटम में, इस पर डबल क्लिक करिए. आर यू वेटिंग? यस नो? मैंने कुछ नहीं किया. दोबारा देखो. सबसे पहले एक फॉर्मूला लगाया, एंटर मारा, इसको सिलेक्ट किया, एक छोटा सा स्क्वायर आ गया यहाँ पे. उसको सिलेक्ट करके राइट हैंड साइड को मैं ड्रैग किया, डबल, और ये छोटा सा स्क्वायर दोबारा आ गया, डबल क्लिक. तो ऑल द पॉपुलेशन, ऑल द कंपैरिजन इज डन. बट थिंग इज दैट ये गलत है. अब देखो यहाँ पे, यहाँ पे क्या कंपेयर हो रहा है? ए टू बी टू. ये ठीक है भाई, लेकिन एज यू मूव टू सेकेंड वन, अब यहाँ पे क्या कंपेयर हो रहा है? बी टू सी टू. नेक्स्ट क्या हो रहा है? सी टू डी टू. जबकि मुझे क्या करना चाहिए? ए वन बी, मतलब ए को बी के साथ कंपेयर, ए को सी के साथ कंपेयर, ए को डी के साथ कंपेयर, ए को ई के साथ कंपेयर. ऐसे मुझे करना है. तो मैं क्या कर रहा हूँ, जिस कॉलम को मुझे फिक्स करना है उसके आगे लगा दो डॉलर. क्लास आर यू गेटिंग? डॉलर ए टू इक्वल टू बी टू कॉमा 1, 0. दिस इज इंपॉर्टेंट थिंग. इसको सिलेक्ट करो, एंटर मारिए एंड जस्ट इसको दोबारा रीजनरेट करिए, डबल क्लिक करिए एंड जस्ट
अब यहाँ पे देखो ये जो फॉर्मूला दिख रहा है आपको, ये फॉर्मूला बार यहाँ पे चेक कर सकते हो आप कि दिस टाइम C2 और A को कंपेयर कर रहा है, नेक्स्ट D और A को कंपेयर कर रहा है, नेक्स्ट A और E को कंपेयर कर रहा है। तो आई होप सबको समझ में आए। यस क्लास, यस नो, यस सर, यस सर, परफेक्ट परफेक्ट। अब मैं क्या कर रहा हूँ, टॉप पे गया, अब मैं पूरे कॉलम का मुझे एवरेज निकालना है। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इक्वल टू एवरेज का फंक्शन है ए वी, एवरेज पू का एवरेज है। अब देखो मैंने क्या काम किया, सेकंड वाले को सिलेक्ट किया, टैब प्रेस किया, एज यू प्रेस टैब तो कंप्लीट फंक्शन आ गया है, डाउन एरो। अब देखो मैंने क्या काम किया, डाउन डाउन एरो प्रेस किया तो वेरी फर्स्ट वैल्यू मेरी सिलेक्ट हो गई है। अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, आफ्टर दैट कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, एज आई प्रेस कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो तो पूरा कॉलम की वैल्यू सिलेक्ट हो गई है। राइट नाउ इट कंटेन ओनली 211 वैल्यूज, इसमें 20,000 वैल्यूज भी होती है, 2 लाख वैल्यूज भी होती है, तो सिंगल क्लिक पे मेरा पूरा कॉलम सिलेक्ट हो जाता है। ठीक है, जस्ट प्रेस ब्रैकेट, ब्रैकेट क्लोज करो और एंटर मार दो। बस आई होप थोड़ा थोड़ा समझ में आया, नहीं आया तो अभी मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ। बट अगर इफ यू क्लिक ऑन दिस एच टू पे, तो यहाँ पे एक फॉर्मूला लगा है इक्वल टू एवरेज एच टू कोलन एच टू वन वन। अब ये चीजें आप मैनुअली भी कर सकते हो, बट मैनुअली करने का कोई सेंस नहीं बनता क्योंकि हमें बिल्कुल बॉटम में जाना पड़ेगा एंड वी नीड टू काउंट द नंबर ऑफ रोज कितनी है, देन वी नीड टू राइट इट। अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, दोबारा देखो मैंने फटाफट करने के लिए, सबसे पहले डोंट क्लिक, अगर आपके उस शेल में कर्सर आ गया है इट विल नॉट वर्क। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, एंटर मारा, नीचे आ गया, दोबारा ऊपर गया, इक्वल टू एवरेज, एवरेज फंक्शन ये है, टैब दबाया, फिर एक डाउन एरो दबाई मैंने, तो डाउन एरो दबाते ही मेरा फर्स्ट कॉलम सेलेक्ट हो गया, फर्स्ट सेल सेलेक्ट हो गया, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो तो पूरा कॉलम सेलेक्ट हो गया, ब्रैकेट बंद, एंटर मारिए एंड अप एरो से ऊपर चले जाओ। ओके क्लास, नाउ दिस टाइम अब एक काम और कर सकते हैं, इसको मल्टीप्लाई 100 कर दो, सो यू विल फाइंड एक्यूरेसी निकल आई, एंड इसको राइट हैंड साइड ड्रैग कर दो, सो यू विल कैलकुलेट एक्यूरेसी ऑफ ऑल द मॉडल्स। सो क्लास आई होप सबको समझ में आया है, यस नो, यस सर, यस सर, परफेक्ट, इजी है ये। सो दिस इज अ वेरी फर्स्ट टाइप ऑफ एनालिसिस हम कर रहे हैं, मल्टीपल मॉडल की कंपैरिजन। ठीक है, हमारे पास ऑलरेडी एक्चुअल एंड प्रेडिक्टेड वैल्यूज हैं एंड उनमें से वी नीड टू फाइंड आउट कि कौन सा मॉडल सबसे अच्छा है। तो क्लास यू विल फाइंड कि वी हैव टू मॉडल्स, यानी कि थर्ड एंड फोर्थ, थर्ड एंड फोर्थ, रैंडम फॉरेस्ट एंड सपोर्ट वेक्टर मशीन, तो दीज आर द टू विनर्स फॉर माई डेटा सेट। यस नो, यस नो, परफेक्ट। अब नाउ ये मेरा रिग्रेशन का डेटा सेट है, सॉरी क्लासिफिकेशन का है, सो दैट्स व्हाई वी आर गोइंग टू कैलकुलेट एक्यूरेसी ओनली, बट एज वी प्रोसीड फर्दर ये सब चीजें मैं आपको बताऊंगा कि और कौन कौन से पैरामीटर हम कैलकुलेट कर सकते हैं। ठीक है, तो अभी हमने सिर्फ एक्यूरेसी आपको निकाल के दिखाई है, तो आई होप सभी को समझ में आ गया है। चलिए लेट्स मूव फॉरवर्ड, इसको बंद कर दो एंड जस्ट ओपन द सेकेंड डेटा सेट रिग्रेशन, रिग्रेशन रिजल्ट, इसको ओपन करिए। कंट्रोल डाउन एरो, सो नियरली 5,004,916 डेटा है मेरा ये, कंट्रोल अप एरो। अब क्लास एक छोटी सी यहां पे मैं आपको कुछ शो करना चाहता हूं। अब देखिए यहां पे There is a slide with the name model evolution parameter. ये मैं अभी थोड़ी देर में डालने वाला हूँ. And evolution parameters for regression models. यानी कि models को किन किन parameters पे हमें compare करना है अगर वो मेरा regression का data model, अगर वो regression का data set है. ठीक है, so correlation, I already discussed correlation होता क्या है. Class
कोई बताएगा क्या होता है कोगुलेशन? सर वेरिएंस बताने के लिए कि नहीं भी दो वैल्यूज का रिजल्ट है। यस यस, दो ऑब्जेक्ट है आपके पास एंड ये मैं ऑलरेडी डिटेल में डिस्कस भी कर चुका हूं। कोगुलेशन की वैल्यू माइनस वन एंड प्लस वन के बीच वेरी करती है। माइनस वन माइनस जो है वो साइन बताता कि वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है और इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, ठीक है। एंड जो वैल्यू बताती है वो उस मैग्नीट्यूड बताता है। जैसे अगर मैं कह रहा हूँ 0.8 इज द कोगुलेशन बिटवीन टू ऑब्जेक्ट्स, आई कैन विजुलाइज कि हाँ ये 80% के आसपास सिमिलर है, ठीक है। लेट्स टेक एन एग्जांपल, लेट्स सपोज ये बॉटल है एंड मेरे पास ये एक पेन है, ठीक है। तो दो बॉटल एंड पेन का मैं अगर कोगुलेशन निकाल रहा हूँ एंड कोगुलेशन लेट्स सपोज आया 0.2, तो 0.2 का मतलब है कि पुअर कोगुलेशन, मीन्स दोनों में कोई सिमिलैरिटी नाम की चीज़ नहीं है। तो पॉइंट अप टू 0.7 तक हम ठीक ठाक मान लेते हैं, ठीक है। इससे जो नीचे होता है उसको खराब कोगुलेशन मानते हैं। एंड नेक्स्ट इज आर स्क्वायर। तो आर स्क्वायर इज नथिंग बट द स्क्वायर ऑफ कोगुलेशन। सिमिलरली एक्यूरेसी एंड डिफरेंट एरर्स आर देयर। तो आज हम ये सब चीज़ें पैरामीटर कैलकुलेट करेंगे फॉर मशीन लर्निंग मॉडल्स कंपैरिजन के लिए कि कौन सा मशीन लर्निंग का मॉडल बेस्ट है मेरे मॉडल मेरे डेटा सेट पे। नेक्स्ट, तो कोगुलेशन के बारे में फॉर्मूला होता है, इसको मैं थोड़ा सा जल्दी से स्किप कर रहा हूँ। कोफिशियंट ऑफ इसका जो आर स्क्वायर होता है उसको कोफिशियंट ऑफ डिटर्मिनेंट भी बोलते हैं एंड इट इज नथिंग बट द स्क्वायर ऑफ कोरिलेशन। तो इसकी वैल्यू ऑलवेज पॉजिटिव रहेगी 0 और 1 के बीच में। सिमिलरली मल्टीपल टाइप ऑफ एरर आर देयर, तो मीन स्क्वायर एरर, रूट मीन स्क्वायर एरर, मीन एब्सोल्यूट एरर। तो हम आज ये वाली एरर को कैलकुलेट करेंगे यूजिंग एक्सेल। ऑल्दो ये भी आप कर सकते हैं तो वो आप पे है, तो प्लीज आप इसको एज अ होमवर्क लेके आरएमएससी मीन स्क्वायर एरर को कैलकुलेट कीजिए। नेक्स्ट एक्यूरेसी। तो एक्यूरेसी कैसे क्या होती है, कैसे निकाला जाता है, मैं थोड़ी देर में आपसे डिस्कस करूंगा। उससे पहले लेट्स कम बैक टू द एक्सेल शीट। तो क्लास आप एक काम करिए, फटाफट ये जो मॉडल्स के नाम हैं इनको कॉपी करिए, पहले सेलेक्ट करो फिर कॉपी करिए एंड जस्ट एड अ न्यू शीट। नीचे बॉटम पे देखो एक प्लस साइन दिख रहा है, इस पर क्लिक करिए। अभी नई शीट पे आप आ गए हैं एंड थोड़ा सा नीचे आके राइट क्लिक पेस्ट स्पेशल, राइट क्लिक पेस्ट स्पेशल वैल्यूज एंड ट्रांसपोज। थोड़ा सा दो चीजें आपको करनी है। सर एक बार फिर से रिपीट कर दोगे? कुछ नहीं किया मैंने, नई शीट पहले कॉपी कर लिए मॉडल्स के नाम, यहां से नई शीट पे आया, राइट क्लिक पेस्ट स्पेशल वैल्यूज एंड ट्रांसपोज। यू मे गेट डिफरेंट रिजल्ट, डिफरेंट वर्जन अगर इफ यू यूजिंग डिफरेंट शेल, तो एक्सेल में हो सकता है कोई डिफरेंट तरीका हो, बट ऑब्जेक्टिव है इसको ट्रांसपोज करना। तो एंड ऑफ द डे में क्या हुआ, मॉडल्स में के जो रो वाइज थे वो कॉलम वाइज हो गए। नाउ जस्ट राइट मॉडल कोरिलेशन आर स्क्वायर मीन एब्सोल्यूट एरर एंड एक्यूरेसी। चलिए फटाफट ये टेबल बनाइए। एंड जस्ट रिमेंबर जब हमने टॉपसिस किया था तो वहाँ भी हमारे पास ऐसा ही कुछ था, वी हैव मल्टीपल मॉडल्स एंड फॉलोइंग डिफरेंट इवैल्यूएशन पैरामीटर्स आर देयर। सो राइट नाउ वी आर कैलकुलेटिंग ऑल दीज वैल्यूज मैनुअली। चलिए फटाफट बनाइए। इस क्लास डन। चलिए वापस रिग्रेशन वाले शीट पे वापस आ जाओ। अब नाउ वी आर गोइंग टू कैलकुलेट द वेरी फर्स्ट पैरामीटर कोरिलेशन। सो वी वांट कोरिलेशन बिटवीन ए बी ए सी ए डी ए। ओके, तो देखो क्या फॉर्मूला है, इक्वल टू कोरल सी ओ आर आर ई एल। अब जैसे ही आपको थोड़ा सा दो तीन कीवर्ड डालेंगे तो आपका फंक्शन आ जाएगा,
जस्ट प्रेस टैब, तो टैब से अपना पूरा फंक्शन फुल हो जाएगा। अब देखो मैं क्या कर रहा हूँ, लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो, ओके क्लास। पहली वैल्यू पे पहुंच गया जहां से मुझे चाहिए, अगेन कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, अब ये मेरा पूरा कॉलम सिलेक्ट हो गया है। जस्ट प्रेस कॉमा, फिर लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो। दूसरी वैल्यू पे पहुंच गया, अगेन कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, ब्रैकेट बंद, एंटर मार दो, कुछ दिखेगा नहीं, हो सकता है। अब अप एरो से ऊपर चले जाओ। तो इन शॉर्टकट, अगर इफ यू क्लिक ऑन द फंक्शन वैल्यू, तो यू विल फाइंड एक फंक्शन मैंने यूज किया जिसका नाम कोरेल है, एंड इट रिक्वायर टू एरेज। अब एरे कहां से लेकर कहां तक लिखा है उसकी मैंने जस्ट वैल्यू दे दी है, तो आई नीड टू एरेज ए एंड कॉमा बी टू। तो जस्ट सी ऑन द कॉलम ए कॉलम बी सिलेक्ट हो गए मेरे, इनके बीच का कोरिलेशन आ गया, एंटर मारा तो 0.49 कोरिलेशन आया। ओके नाउ इसी चीज को मैं थोड़ा सा फास्ट करने की कोशिश करता हूँ, देखो दोबारा कर रहा हूँ मैं इसको, डिलीट मारा मैंने, इक्वल टू कोरल टैब लेफ्ट एरो लेफ्ट एरो लेफ्ट कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो कॉमा फिर लेफ्ट एरो कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो ब्रैकेट बंद एंटर। तो क्लास अब मुझे मैनुअली लिखने के लिए जरूरत नहीं पड़ी है, बट इफ यू क्लिक, अगर क्लिक आपने कर दिया है देन इट विल नॉट वर्क, कि मैं लेफ्ट एरो से लेफ्ट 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 जा रहा हूँ। ठीक है नाउ अब जस्ट देयर आर टू ए, तो दोनों के आगे डॉलर लगा दो सो दैट कॉलम मेरा फ्रीज हो जाए। ठीक है दोनों के आगे डॉलर लगा दिया, एंटर मारिए एंड जस्ट ड्रैग इट टू फोर प्लेस। यस सबने निकाला, यस नो यस सर, कॉपी करो उसको, अपनी जो शीट बनाई है हमने उसके नीचे आइए, कोरिलेशन के नीचे राइट क्लिक, पेस्ट स्पेशल वैल्यूज ट्रांसपोज। तो क्लास अभी हम कंपेयर करेंगे सारे मॉडल्स को ऑन दीज वैल्यूएशन पैरामीटर्स। सो वेरी फर्स्ट हमने कोरिलेशन निकाल लिया है, आज हम इन चीजों को मैन्युअली कर रहे हैं, बट फ्रॉम टुमारो ऑनवर्ड्स हम इसको प्रोग्राम के थ्रू करेंगे। ठीक है एक्सेल भी आप लोगों को यूज करनी आनी चाहिए, दैट इज अ वंडरफुल टूल। ठीक है आई होप काफी को आता होगा, बट जिसको नहीं आता तो एक्सेल आना चाहिए आपको। नाउ नेक्स्ट आर स्क्वायर, सो क्लास एवरीबडी नोज आर स्क्वायर इज नथिंग बट द स्क्वायर ऑफ कोरिलेशन। तो देखो मैं क्या कर रहा हूँ, इक्वल टू लेफ्ट एरो मल्टीप्लाई अगेन लेफ्ट एरो, दोनों का स्क्वायर हो गया D3 मल्टीप्लाई D3, एंटर मारा। अब यहाँ पे देयर आर टू ऑप्शंस, आइदर आई कैन स्टार्ट विद ड्रैग, बट ये ड्रैग करना आदत सही नहीं होती है, डबल क्लिक ओके, बिकॉज लेट सपोज बॉटम तक मेरी 10,000 या 20,000 रोज है, तो क्या तुम ड्रैग करके ले जाओगे, इतना टाइम लगेगा, जस्ट डबल क्लिक। तो क्लास आई होप सबको समझ में आए, यस नो यस सर यस सर, परफेक्ट। चलिए सो नाउ लेट्स कैलकुलेट द थर्ड पैरामीटर मीन एब्सोल्यूट एरर, तो बीच बीच में सेव भी करते रहिए। ठीक है तो मीन एब्सोल्यूट एरर कैसे निकालते हैं देखिएगा, तो जो रिजल्ट हमारा कोरिलेशन वाला उसको डिलीट कर दीजिए। अब देखो मीन एब्सोल्यूट एरर के लिए देखो मैं क्या कर रहा हूं, इक्वल टू इफ इसमें इफ नहीं आएगा, मीन एब्सोल्यूट एरर। तो एरर आप सभी को मालूम है, दोनों का डिफरेंस A2 - B2, ओके एंड उसका मैंने एब्सोल्यूट निकाल दिया, एब्सोल्यूट सभी को मालूम है कि पॉजिटिव वैल्यू, ए के आगे डॉलर लगा दो। देखो दोबारा मैं क्या किया, आई एम जस्ट टेकिंग द डिफरेंस ऑफ A2 and B2 एंड उसको एब्सोल्यूट कर दिया, यानी कि पॉजिटिव बन गया। अब इसको मैं ड्रैग किया राइट हैंड साइड,
एंड इसको डबल क्लिक करके सारी वैल्यू मेरी जनरेट हो गई है. जस्ट गो टू द टॉप एंड पूरे कॉलम का एवरेज निकाल लो. इक्वल टू एवरेज डाउन एरो कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो ब्रैकेट बंद एंटर मारो. अप एरो से थोड़ा ऊपर आओ एंड ड्रैग करके राइट हैंड साइड ले जाओ. तो सारे कॉलम का मेरा ये एवरेज निकल के आ गया. सो दैट इज नोन एज मीन एब्सोल्यूट एरर. क्लास आई होप सभी को समझ में आ रहा है. यस नो अरे रिस्पॉन्स तो कर दो यार. यस सर. यस सर. फटाफट गुड कॉपी करो. कॉपी दीज वैल्यूज. गो टू योर शीट. मीन एब्सोल्यूट एरर के नीचे राइट क्लिक पेस्ट स्पेशल वैल्यूज ट्रांसपोज. डन. चलिए सो दिस इज द वे वी आर गोइंग टू कैलकुलेट. वी कैलकुलेटेड थ्री एवेल्यूशन पैरामीटर कोरिलेशन आर स्क्वायर एंड मीन एब्सोल्यूट एरर. नाउ नेक्स्ट एक्यूरेसी. तो गाइस एक्यूरेसी निकालने के लिए थोड़ा सा अलग तरीका है जिसको मैं थोड़ा सा पहले आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ. तो एक्यूरेसी इज कैलकुलेटेड एज परसेंटेज ऑफ डेविएशन ऑफ द प्रेडिक्टेड टारगेट विद एक्चुअल टारगेट. तो एक्चुअल और प्रेडिक्टेड के बीच में कितना डिफरेंस है उसको हम एक्यूरेसी कैलकुलेट करेंगे विद एंड विदाउट सम एक्सेप्टेबल एरर. अब ये क्या चीज होती है थोड़ी देर में बताता हूँ. तो क्लास सबसे पहले जस्ट सी द एग्जाम्पल. तो लेट्स सपोज आई एम अ डॉक्टर. ओके एंड मुझे किसी पेशेंट को 100 mg का एक इंजेक्शन लगाना है. तो आई नो वेरी वेल कि अगर 100 के बजाय वो 90 हो जाता है या 110 हो जाता है तब भी ओके ओके है. ठीक है कोई ज्यादा कम ज्यादा कोई इशू नहीं हो रहा है. बट अगर मैं वो डोज 50% कम कर दूं या फिर 50% नहीं 50 कम कर दूं 100 से 50 दूं या फिर 100 को 150 कर दूं तो वो सही नहीं है. दैट इज नॉट ओके. आर यू गेटिंग. सो दैट इज नोन एज एक्सेप्टेबल एरर. अब इस एक्सेप्टेबल एरर को डिसाइड कैसे करते हैं वो एक्सपर्ट करता है डोमेन एक्सपर्ट. जैसे लेट सपोज मैंने आपको बोला आई एम अ डॉक्टर. ओके तो इन दैट केस मेरे को मालूम है कि अगर कोई डोज में दे रहा हूँ अगर वो डोज किसी एक मार्जिन से कट ऑफ से नीचे है तो चल जाएगी ऊपर है तो भाई नहीं चलेगा. ठीक है सुनाओ. लेट मी एक्सप्लेन अगेन. तो दिस इज अ फॉर्मूला. तो यहाँ फॉर्मूला आपको समझ में आ रहा है. ये समीशन कर रहा है आफ्टर दैट उसको मैं 100 से मल्टीप्लाई कर रहा हूँ एंड एंड से डिवाइड कर रहा हूँ यानी कि एक्यूरेसी का कैलकुलेट कर रहा हूँ. यहाँ पे एवरेज ले रहा हूँ एंड यहाँ पे व्हाट आई डिड Q1. तो QI इज नथिंग बट द डिफरेंस एब्सोल्यूट डिफरेंस. जस्ट सी हियर P प्रेडिक्टेड वैल्यू A एक्चुअल वैल्यू. अब उसका डिफरेंस का मैंने क्या काम किया एब्सोल्यूट निकाला. Okay, and if this absolute is less than acceptable error, then 1 कर दो, else 0 कर दो. तो क्लास, I hope सबको समझ में आ रहा है. दोबारे समझिए, example के साथ. अब let's suppose Excel में कैसे calculate करने की कोशिश कर रहा हूँ. तो B4 minus A4 minus B4, दोनों का absolute किया. If condition के साथ मैंने इसको check किया कि क्या less than equal to 5 है, तो here 5 is acceptable error and after that so agar hai to 1 kar diya else nahi hai to 0 kar diya. Are you getting? So it will generate 1 or 0. Jahan pe acceptable error less than 5 hai wahan 1 rahega usse zyada hai to 0 rahega. After that pure column ka main average le lu and multiply 100 so I will get the accuracy part. Okay so I hope ye sabko samajh mein aaya. Yes no? Yes no. Now, one more example. So, class, we have two columns. One is actual, another is predicted. Okay. Now, ab maine kya kaam kiya? I am calculating the accuracy with some different acceptable errors. Jaise yahan pe 0.5 acceptable error li hai. So, you see ki my accuracy is 23%. Okay. After that, acceptable error maine badha diye, to meri accuracy bhi badh gayi hai. Again, 20 ke saath 76. 30 के साथ 92. तो कैन एनीवन टेल कि एक्यूरेसी क्यों बढ़ रही है भाई मेरी?
क्योंकि रेंज ज्यादा होती जा रही है. परफेक्ट, बहुत बढ़िया. रेंज बढ़ती जा रही है तो नंबर ऑफ वंस मेरे बढ़ते जाएंगे, एंड नंबर ऑफ वन बढ़ते जा रहे हैं तो एक्यूरेसी बढ़ती जाएगी. ओके, नाउ क्लास, अब यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रेज होता है कि हाउ टू डिसाइड दिस एक्सेप्टेबल एरर. तो देयर आर टू इंपॉर्टेंट थिंग, ध्यान रखना. नंबर वन, इफ यू आर अ डोमेन एक्सपर्ट, आप डोमेन है, डोमेन को जानते हैं, देन यू नो कि एक्सेप्टेबल एरर मुझे कितना रखना चाहिए. बट इफ यू डोंट नो द डोमेन, लेट्स सपोज आपको कोई डेटा सेट मिल गया है एंड आपको नहीं मालूम कि भाई मुझे कितनी रखनी चाहिए, तो एक्सेप्टेबल एरर आप उतना रखो सो दैट मेरी एक्यूरेसी 80 को क्रॉस कर जाए. जैसे टेक एन एग्जांपल, यहाँ पर मेरी एक्यूरेसी 92% आई है, तो मैं क्या बोलूंगा, माई मॉडल प्रिडिक्ट द एक्यूरेसी ऑफ 92% विद द एक्सेप्टेबल एरर ऑफ प्लस माइनस 30. ये बताना मुझे जरूरी है. क्लास, यस नो? Yes, sir. So now we are going to calculate the accuracy part. अब एक काम करिए, जो हमने ऑलरेडी ये निकाला हुआ है इसको F पे क्लिक करो और सेलेक्ट करके डिलीट करो. डन. अब देखिए, इक्वल टू if जस्ट प्रेस टैब एब्सोल्यूट ABS. अब देखो यहाँ पे मैं आइदर आई क्लिक ऑन RMSD पे क्लिक कर सकता हूँ और लेफ्ट एरो ले जाके वहां पे माइनस B2 इज लेस देन इक्वल टू 0.5, 1, 0. तो क्लास, आपसे रिक्वेस्ट है फटाफट ये फॉर्मूला लिखिए. Just calculate the absolute difference between A2 and B2. And this time I'm acceptable error mein kitna rakhna 0.5. Isko hum later on change karenge. So we can visualize ki change karne se accuracy pe kya fark pada hai. So fatafat likho isko. And A2 ke aage laga do dollar. And last mein bracket ko kar do band. And just press enter. डन. एंड क्लास, एक इंपॉर्टेंट चीज, अभी मैं इसको डबल क्लिक कर रहा हूं तो सारी वैल्यू मेरी पॉपुलेट हो जाएंगी, आइदर इट विल कम टू 1 or 0. देखो दोबारा मैं करने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है. लेकिन एक इंपॉर्टेंट चीज, Ctrl X Ctrl V, ध्यान से सुनो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ. यहाँ पे फॉर्मूला वही है, लेकिन मैंने इस बार क्या काम किया, यहाँ पर एक एम्प्टी कॉलम दे दिया है. And if you want to double click on this, it will not work. इसको आपको drag ही करना पड़ेगा. तो class, ये चीज़ ध्यान रखना. Sometimes क्या हो रहा है कि यहाँ पे नहीं हो रहा है, आपने जगह space column empty column दे दिया है. Because ये क्या करता है, left column के reference में आपको calculate करके देगा. अब left column empty है, तो that's why double click will not work. इसको आप manually drag ही करना पड़ेगा. तो ये चीज़ आपके लिए छोटी सी tips थी. तो ध्यान रखिए, अब मैंने क्या काम किया, उसको लेफ्ट में, लेफ्ट कॉलम कोई भी एम्प्टी नहीं है, तो डॉलर A2 डॉलर के सामने मैंने डॉलर A के सामने डॉलर लगा दिया. एंड जस्ट ड्रैग इट टू 4 प्लेस एंड जस्ट डबल क्लिक. तो क्लास, आई होप सभी को समझ में आया. यस नो? यस सर. परफेक्ट. किसी को क्रॉस वैलिडेट भी कर लेते हैं, जैसे सिक्स्थ तो क्रॉस वैलिडेट करते हैं, एक्चुअल वैल्यू 2.5 एंड प्रेडिक्टेड कितनी 3.0, तो दोनों का डिफरेंस 0.5 से ज्यादा है, तो दैट्स व्हाई यहां पर मेगा 0 आ गया. सिमिलरली एक्चुअल और प्रेडिक्टेड 2.5, 1, 2.7, दोनों का डिफरेंस 0.5 से कम है, 1, 2.6, 1. तो दिस इज द वे वी आर गेटिंग 1 or 0. सिमिलरली एक और एक वैल्यू को और चेक करते हैं. एक्चुअल है 0, एक्चुअल 0 वैल्यू है एंड प्रेडिक्टेड 2.7, तो 0.2 से ज्यादा है तो 0 आ गया. 0.4 है तो 0.5 से कम में ही है तो 1 आ गया. एंड अगेन ऑल दीज वैल्यूज विल प्रोड्यूस 0. तो ये हमने क्रॉस वैलिडेट भी कर लिया है. नाउ जस्ट गो टू द टॉप कॉलम पे आइए, इक्वल टू
एवरेज, डाउन एरो, कंट्रोल शिफ्ट डाउन एरो, ब्रैकेट बर्न, मल्टीप्लाई 100. अब ब्रैकेट बर्न एंड मल्टीप्लाई 100 यू कैन सी इन द एड्रेस बार, इन द फॉर्मूला बार ओनली, एंड जस्ट प्रेस एंटर. अब पैरों से ऊपर जाओ तो यू विल गेट एक्यूरेसी मेरी 26% आ गई. इसको राइट हैंड साइड ड्रैग करो एंड यू विल फाइंड कि ऑल द एक्यूरेसी इज कैलकुलेटेड. क्लास आई होप सभी को समझ में आ रहा है. यस नो क्लास? यस नो? यस सर. यस सर. नाउ अब मैंने आपको क्या बोला कि लेट्स इंक्रीज द एक्सेप्टेबल एरर. तो पहली वाली सेल पे आइए, F2 पे डबल क्लिक करो. जहां पे मैंने 0.5 रखा है इसको करो 1. जस्ट चेंज 0.5 टू 1. प्रेस एंटर. अब सबसे पहले इसको राइट हैंड साइड ड्रैग करो एंड यहां पे रीजनरेट करना है तो डबल क्लिक कर दीजिए. तो क्लास जस्ट सी ऑन द स्क्रीन, एज आई डबल क्लिक मेरी सारी एक्यूरेसी इंक्रीज हो गई है. यस, दोबारा देखो, अंडू कर दिया मैंने तो 26 थी, डबल क्लिक करने से ये मेरी 49 पहुंच गई है. जो मेरी 67 थी वो 86 आ गई है. तो नाउ क्लास बाय डूइंग दिस वे, अब मैं इसको बोलूंगा कैसे, इसको कहूंगा कैसे, इसको नोट डाउन कैसे करूंगा. माई मॉडल गिव द एक्यूरेसी ऑफ 86% एक्यूरेसी विद द एक्सेप्टेबल एरर प्लस माइनस 1. एग्री? तो इस तरीके से एक्सेप्टेबल एरर बतानी जरूरी है. ऑल दो एक चीज, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज बता रहा हूँ, ऑल दो रिग्रेशन मॉडल्स की एक्यूरेसी नहीं निकाली जाती है. यू विल नेवर फाइंड कि कोई रिग्रेशन मॉडल की एक्यूरेसी निकाल रहा है, ठीक है, क्योंकि कोरिलेशन से ही काम बन जाता है. बट स्टिल आई वॉन्ट कि मैं बताना चाहता हूँ, क्योंकि कई बार कोरिलेशन वैल्यू डिफरेंट दे देता है, लेकिन कोरिलेशन अच्छा हो जाता है लेकिन वैल्यू में बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है. ठीक है, सो दिस वे यू कैन रिपोर्ट कि माई मॉडल गिव द एक्यूरेसी ऑफ 86% विद एक्सेप्टेबल एरर ऑफ प्लस माइनस 1. चलिए नाउ कॉपी करिए एक्यूरेसी वैल्यू को, शीट पे आइए, राइट क्लिक, पेस्ट स्पेशल, वैल्यूज, ट्रांसपोज. ओके क्लास, सो आई होप सभी ने कैलकुलेट कर लिए. ये हमारा ट्री बन गया, हमारा एक मैट्रिक्स बन गया है जिसमें वी आर कैलकुलेटिंग मल्टीपल, वी आर कंपेयरिंग मल्टीपल मॉडल्स. ये मॉडल्स हैं हमारे एंड ऑन डिफरेंट इवेल्यूशन पैरामीटर्स. नाउ इसको थोड़ा एनालाइज करते हैं. अब मुझे कोरिलेशन क्या चाहिए, मिनिमम मैक्सिमम? मैक्सिमम. मैक्सिमम. वेरी गुड. तो यहाँ पे आर स्क्वायर का मैक्सिमम है. सिमिलरली जब कोरिलेशन ज्यादा है तो आर स्क्वायर भी ज्यादा ही होगा. अच्छा, एरर क्या चाहिए, कम या ज्यादा चाहिए? कम. सबसे, वेरी गुड. अब सबसे मिनिमम हमारी अगेन रैंडम फॉरेस्ट की है, इसी तरह एक्यूरेसी भी हमारी रैंडम फॉरेस्ट की सबसे मैक्सिमम. तो अगर इक्वल मिला के यहाँ पे क्या हमने आउटपुट निकाला है कि भाई मेगा रैंडम फॉरेस्ट मॉडल गिव द बेस्ट एक्यूरेसी ऑन माय डेटा सेट. ओके, सो दिस इज द आउटकम. नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज, ये सेम चीज हम टॉपसिस में भी किया था हमने, तो यहाँ पे कोई फाइट ही नहीं है. तो टॉपसिस लगाने की जरूरत ही नहीं है कि सारे मॉडल, सारे पैरामीटर एक ही मॉडल को विनर बता रहे हैं. बट इफ यू फाइंड डिफरेंट पैरामीटर्स, किसी का एरर कम आ रहा है, एक्यूरेसी ज्यादा आ रही है, किसी का कोरिलेशन ज्यादा आ रहा है, कम आ रहा है, डिफरेंट, तो वहां पे टॉपसिस लग सकता है, लगेगा ही, मतलब क्योंकि मल्टी डिसीजन क्राइटेरिया मेकिंग प्रॉब्लम है. ओके, नाउ क्लास मोस्ट इंपॉर्टेंट टिप, राइट नाउ वी आर वर्किंग ऑन CSV फाइल. अगर आप इसको सेव कर देंगे, बंद कर देंगे, दोबारा ओपन करेंगे, आइदर यू विल लूज दिस डेटा और यू विल लूज दिस डेटा, क्योंकि CSV इज नथिंग बट अ कॉमा सेपरेटेड वैल्यूज. सो ऑलवेज whenever यू आर वर्किंग विद CSV, इस फाइल को दोबारा सेव करो. फाइल सेव एज, जहां पे आपको अच्छा लगता है सेव करिए, डेस्कटॉप पे. एंड सेव टाइप एज, यहाँ पे फाइल के साइज का टाइप चेंज कर दो, एक्सेल वर्कबुक.
and save. So now if you close this window again, you open, so all your result will be preserved. So ye make sure karo ki zaruri hai, otherwise ye aap CSV pe kaam kar rahe hain, usko band kar diya, save kar diya, to aapki ek file chali jayegi. Yes. Chaliye. Yes, next part, scatter plot. अब यहाँ पे we got to know that कि my random forest model is great, वो winner है, सबसे best है. So अब now we want to plot the scatter plot. Just click on A, तो पूरा column select हो गया. Control के साथ C पे click करिए, दो column select हो गए. अब इन दोनों के बीच में we need to plot scatter plot. तो क्या करना है आप लोगों को? Just select two columns. हमने कर लिए हैं. Go to insert. After insert, there is a chart. इस chart पे आइए and just select first one. Scatter. The class first select both the columns A and C क्योंकि दो winner है हमारे. Go to insert. अब ढूंढो scatter कहाँ पे आ रहा है and just click on scatter. As you click on the scatter plot, अभी मेरा scatter plot बन गया है. थोड़ा सा मैं इसको zoom in कर रहा हूँ. Okay. अब इसमें I want to add x-axis, y-axis. तो क्या करिए? अपने graph पे double click करो. And if you are using यहाँ पे quick layout, तो quick layout में ये मेरे को layout 6 अच्छा लग रहा है. क्योंकि देखो यहाँ पे थोड़ा सा दिया हुआ है. इसमें x एक्सेस भी है, y एक्सेस भी है, हेडिंग भी है, लेजेंड भी है. उस पर क्लिक करो तो यहाँ पे इस टाइप से मेरा ये वैल्यू, इसने मेरे ग्राफ को थोड़ा सा चेंज कर दिया है. अब यहाँ पे जस्ट क्लिक ऑन x एक्सेस, यहाँ पे लिखो एक्चुअल, यहाँ पे लिखिए y प्रिडिक्टेड. हेडिंग पे जाइए, जस्ट चेंज इन द हेडिंग, एक्चुअल वर्सेस प्रिडिक्टेड यूजिंग रैंडम फॉरेस्ट. वी आर जस्ट कॉस्मेटिक कलेक्शन कर रहे हैं हम. ये रैंडम फॉरेस्ट की वैल्यू, इसकी जरूरत नहीं है. इसको सेलेक्ट किया, डिलीट मार दिया. यहाँ पे आप यू विल फाइंड सम नंबर्स, उसकी भी जरूरत नहीं है, डिलीट कर दी और सेव करते गए बीच में. आई होप सभी ने कर लिया. यस नो? यस सर. परफेक्ट. नाउ लेट्स मूव फॉरवर्ड. राइट क्लिक ऑन द ग्राफ, कोई भी पॉइंट है उस पर राइट क्लिक करिए. एड ट्रेंड लाइन, क्लास जो डॉट्स है उन पे क्लिक करिए. एड ट्रेंड लाइन एंड थोड़ा सा उसको नीचे ले आइए एंड देखिए यहाँ पे दे आर टू इम्पोर्टेंट टर्म्स, डिस्प्ले इक्वेशन ऑन चार्ट, डिस्प्ले आर स्क्वायर वैल्यू ऑन चार्ट. इनको चेक कर दीजिए. जस्ट स्क्रॉल डाउन, डिस्प्ले इक्वेशन ऑन चार्ट, डिस्प्ले आर स्क्वायर वैल्यू ऑन चार्ट. तो कर दो बंद. अभी जो इक्वेशन निकल के आई इसको थोड़ा सा साइड में कर दीजिए. तो बोल्ड करना चाहते हैं, कलर चेंज करना चाहते हैं, कुछ भी. एंड ये जो आपकी लाइन बनी है ये हमारी स्कैटर लाइन है. okay? इस पर डबल क्लिक करिए एंड इफ यू वांट टू चेंज द कलर, तो कलर भी चेंज कर सकते हैं आप. सॉलिड लाइन कलर यहां से लेट सपोज मैंने रेड कर दिया है. बस ओके. तो आई होप सभी को समझ में आए क्या कर रहे हैं अपन लोग. सेव करो इसको. यस सर. ठीक है, वी आर जस्ट प्लॉटिंग द स्कैटर प्लॉट एंड अब देखो यहाँ पे आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आई है, 0.81. जस्ट गो टू योर शीट वन एंड चेक करो रैंडम फॉरेस्ट की आर स्क्वायर की वैल्यू कितनी आई है, दैट इज 0.81. दिस दैट वैलिडेट कि हमने जो मैनुअली आर स्क्वायर की वैल्यू निकाली है और इस तरीके से ग्राफ में ऑटोमेटिक निकल के आई है, तो दिस इज द सेम वैल्यू.
ओके सो नाउ दिस इज माय ग्राफ को सेव किया नाउ लेट्स सपोज वी वांट टू एक्सट्रैक्ट दिस ग्राफ ये चीज मैंने आपको बताई थी कि व्हेनेवर यू आर सेविंग एक्सेल फाइल पीपीटी और वर्ड सेव एज वेब पेज तो हमारे सारे ग्राफ एक्सट्रैक्ट होके अलग अलग आ जाएंगे देखो करते हैं गो टू फाइल सेव एज लेट्स सपोज आई वांट टू सेव इट ऑन डेस्कटॉप अब देखिए सेव टाइप एज सो क्लिक करो एंड जस्ट सेलेक्ट वेब पेज तो वी आर सेविंग आवर एक्सेल फाइल एज वेब पेज Save, yes, and close this file. So as you move to the close this file, just go to the desktop and just search for your file. आपकी file कहाँ पे है? File folder. So regression result underscore file ये मेरा फोल्डर का नाम था इस फोल्डर को ओपन करिए एंड यू विल फाइंड कि आपकी यहाँ पे दो फाइलें बन गई हैं जस्ट क्लिक ऑन वेरी फर्स्ट फाइल ये आपकी फर्स्ट फाइल है ये आपकी सेकंड फाइल है तो सेकंड फाइल थोड़ी सी अब देख लो किसकी क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लग रही है आपको ये अच्छी लग रही है तो इसको रख लीजिए लुक दिस वन इसको रखिए So this is the way we are extracting our result file into a PNG file. Okay? So this is the best way to extract the file. Otherwise, most of the students क्या करते हैं? Screenshot लेते हैं. वो सही चीज़ नहीं है. Okay, class? So this is the way we can we evaluated different parameters कि model को compare करने के लिए कौन-कौन से evaluation parameters चाहिए. So I hope सभी को ये clear है. Yes, no. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Perfect. So from tomorrow onwards, machine learning को हम code से करना start करेंगे and कल के lectures आने वाले time के जितने भी lectures हैं वो बहुत बहुत ज़्यादा important होने वाले हैं. So please don't miss and जहाँ तक हो सके live को उसको attend करिए आप. So thank you very much. So now I am stop the recording.